نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الأمين المقين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق اللہ مولانا العظیم۔ ناظرین محترم، آج کی اس نشست کا جو موضوع منتخب کیا گیا وہ آج کی نوجوان نسل اور ان کو درپیش چیلنجز ہے۔ یوں تو ناظرین محترم، آج نوجوان نسل کو، مرد و زن کو، نوجوان بچوں کو، بچیوں کو، یوتھ کو، نہ صرف پاکستان بلکہ پوری امت مسلمہ اور اگر پوری دنیا کی بھی بات کی جائے تو غلط نہ ہوگا، بہت سے چیلنجز درپیش ہیں۔ کہیں آئیڈینٹیٹی کرائسس ہے، کہیں ڈرگ ایڈکشن ہے، کہیں کرمینل مائنڈ سیٹ ہے، کہیں اگریشن ہے، کہیں بے راہ روی ہے، کہیں بڑوں کے احترام کا مسئلہ ہے، کہیں اپنے ماضی سے اپنی اسٹرنگز کو ان اٹیچ کرنے کا مسئلہ ہے، کہیں اسلام سے دوری کا مسئلہ ہے، کہیں جہالت مسئلہ ہے، کہیں متشدد رجحانات ایکسٹریمزم ایک مسئلہ ہے، کہیں ریڈیکلائزیشن ہے، کہیں انتہا پسندی نظر آتی ہے۔ آپ ان کی فہرست بنائیں تو صفحات کے صفحات بھر دیں گے، وہ چیلنجز ختم ہونے کا نام نہ لیں گے۔ ہر ایک چیلنج غور و خوض کے لیے ایک طویل زمانہ مانگتا ہے، اور ہر ایک چیلنج پر سے حاصل گفتگو کی جا سکتی ہے، اس کے سولوشنز پر نیشنز کی نیشنز مل کر ان پر بات کر سکتی ہیں، لیکن ہر مسئلے کا حل صرف گفتگو یا چند کیمپس کے نتیجے میں ممکن نہیں ہو سکتا، بلکہ پالیسیز درکار ہوتی ہیں اقوام کو، اور پھر ان کے نتائج اور ریزلٹس دہائیوں پر محیط ہوتے ہیں۔ آج انہی چیلنجز میں سے جس ایک مسئلہ اور چیلنج کا میں نے آج کی گفتگو کے لیے انتخاب کیا، وہ ٹائم مینجمنٹ ہے۔ ناظرین محترم، وقت یا ٹائم ایک ایسی کموڈیٹی ہے، ایک ایسی استعمال کی شے ہے، اور یقیناً اللہ رب العزت کی ایک امانت ہے ہمارے پاس وقت، جو بہت ہی لمیٹڈ ہے۔ اور اگر وقت کو ریسورس تصور کیا جائے تو یہ ایک ایسا ریسورس ہے جو بہت کمی کا شکار ہے اور قلت کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہے، جسے ہم سکیئر بھی کہتے ہیں، کہ یہ ایک ایسا ریسورس ہے جو سکیئر ہے، کم ہے، فراوانی کے ساتھ ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ وسائل یا ذرائع یا ریسورسز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو جہاں پر مال ہے، پیسہ ہے، ہیومن ریسورس ہے، لیبر ہے، سکل سیٹ ہے، بہت ساری چیزیں ریسورسز میں آتی ہیں، لیکن ہر چیز کہیں نہ کہیں موجود ہے ہمارے پاس، لیکن ہر کسی کو جس ریسورس کا شکوہ کرتے دیکھتے ہیں کہ اس کی کمی پائی جاتی ہے، تو وہ وقت ہے۔ انسان کے پاس ہر چیز ہے، بس یہی وقت نہیں میسر آتا۔ انسانی زندگی کے اندر بیشتر مسائل اور ذہنی پریشانیوں کی بنیادی وجہ بھی ہمیں وقت کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ انسان کے پاس
अगर कहीं काम करता है ऑफिस में तो असाइनमेंट्स ज़्यादा हैं, वर्कलोड ज़्यादा है, मगर वक्त कम है। कोई आदमी अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े ऑब्जेक्टिव्स रखता है, ज़िंदगी में बड़े बड़े मकासिद रखता है, उनको अचीव करना चाहता है, लेकिन वक्त कम है। नौजवान है, औलाद है, अपने वालदेन के साथ टाइम स्पेंड करना चाहती है, उनकी खिदमत करना चाहता है, उनके पास बैठकर प्यार से बातें करना चाहता है, उनकी टांगें दबाना चाहता है, उनकी खिदमत करना चाहता है, उन्हें खुश करना चाहता है। लेकिन इस मसले में भी एक शिकवा जो नज़र आता है कि वक्त नहीं है। शादीशुदा है तो घरेलू जिंदगी के अंदर सबसे बड़ी वजह झगड़ों और शिकायतों की वो भी वक्त नज़र आता है कि वक्त नहीं है एक दूसरे को देने के लिए। औलाद जिसकी तरबियत हमारी जिम्मेदारी है, उसकी तरबियत हम कर रहे हैं और बाद अज़ां एक उम्र गुजर जाती है, औलाद बिगड़ जाती है या अपनी राह इख्तियार कर लेती है, तो उन सब बातों में एक बात जो नुमाया नजर आती है कि करने का वक्त नहीं है, तो वहां पर भी वक्त की कमी और किल्लत नजर आती है। यही वक्त अगर मैनेज हो जाए तो ये सबसे मुआसर रिसोर्स है। अगर इंडस्ट्री और बिजनेसेस में ये वक्त मैनेज हो जाए तो चीजें इकोनॉमिकल हो जाती हैं, उनकी कॉस्ट नीचे आ जाती है अगर वक्त मैनेज हो जाए। और यही वक्त अगर बिजनेसेस और इंडस्ट्री में मैनेज ना हो तो चीज़ों की कीमतें ऊपर चली जाती हैं। यही वक्त मुल्कों और कौमों की जिंदगी में आता है। अगर सही वक्त पर सही फैसले हो जाएं तो कौमों की जिंदगियां संवर जाती हैं, और अगर वक्त पर सही फैसले ना हों और गलत फैसले होते रहें तो कौमें बर्बाद हो जाती हैं। वहां पर भी मसला हमें वक्त नजर आता है। इबादात रियाजात की बात करें, नमाजों की बात करें, वहां पर भी मसला वक्त है। अगर नमाज उसके सही वक्त पर अदा की जाए तो वो अदा है, ना की जाए तो कजा है। रोजे का आगाज उसके सही वक्त पर कर दिया जाए तो रोज़ा जायज़ है, अगर लेट कर दिया जाए तो रोज़ा नाजायज हो जाता है। यहाँ तक कि ज़कात देने के लिए भी वक्त का तायुन है कि किस माल पर कितना वक्त गुजर गया हो तो ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है। तो ज़िंदगी हमारी वक्त के गिर्द घूमती है, और इंसानी ज़िंदगी में सबसे बड़ा मसला जो इंसान को दरपेश है वो वक्त है। कभी कौमों ने और मुल्कों ने बैन अलाक़वामी इदारों से कर्जे लिए होते हैं और ये मुल्क अपनी जान बचाते हुए उनसे मोहलत और वक्त मांगते हैं, वही वक्त नहीं मिलता, जिसकी वजह से नेशनल पॉलिसीज़ में तब्दीलियां आ जाती हैं। तो ये वो वक्त है, कभी बैन अलाक़वामी नेशन वाइड और इंटरनेशनल लेवल पर मुल्क की सालमियत पर हमले हो रहे होते हैं, वर्चुअल वॉर्स हो रही होती हैं, इमेज की वॉर्स हो रही होती हैं, मीडिया वॉर्स हो रही होती हैं, वहां पर भी जिस शय की किल्लत महसूस होती है वो वक्त है। तंजीमी काम है, तंजीमात हैं, ऑर्गेनाइजेशन हैं, वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, मुख्तलिफ फलाह बहबूद की खिदमत खल्क की तंजीमें हैं, काम करने वाली, वहां पर भी वक्त अहमियत के हामिल है। अगर आप टाइमली इनिशिएटिव्स ले लें तो वो वक्त आपको फायदा पहुंचाता है, नहीं तो उस दौड़ में दूसरे आगे निकल जाते हैं। सियासी जमातें हों या ऑर्गेनाइजेशन हों, बिजनेसेस हों, इंडस्ट्रीज हों, वहां पर भी एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, एक टॉपिक जिसको कहते हैं फर्स्ट मूवर्स एडवांटेज, कि जो किसी आइडिया के साथ, किसी सोच के साथ सबसे पहले मार्केट में आ जाए तो कहते हैं कि वो उसका एडवांटेज लेता है। तो वहां पर भी जो शय फायदा पहुंचा रही है वो वक्त है, कि जिसने जितना वक्त बचा लिया उसने उतना फायदा हासिल कर लिया, और जिसने जितना वक्त जाया कर दिया उसने उतना नुकसान कर लिया।
नाजरीन मोहतरम, ये बात तो हमें बखूबी समझ आ जाती है कि दुनिया के अंदर मसाइल तो बहुत से हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला वक्त है। ये वक्त हमारे हाथ में नहीं है, सबसे बड़ा चैलेंज वक्त है। कभी जिंदगी है, जान है, सेहत है, ये मौका नहीं देती। कभी इंसान को मोहलत तो बहुत मिलती है, लेकिन वक्त का इस्तेमाल सही अंदाज में नहीं होता, तो वहां नुकसान है। तो वक्त हकीकी मानों में एक बहुत बड़ा मसला है, और इसके ऊपर आज कंटेम्प्रेरी साइंसेज सब्जेक्ट्स के अंदर कसीर तादाद में लिखने वालों ने लिखा भी है, बात करने वालों ने इस पर ऊपर बात भी की है। और सिर्फ ये नहीं, तारीख के अंदर भी मुख्तलिफ स्कॉलर्स, इंटेलेक्चुअल्स वक्त वक्त की अहमियत और टाइम मैनेजमेंट पर हमेशा बात करते रहे हैं। यहाँ तक कि कुरान और सलफ सालेहीन औलिया अल्लाह, उन्होंने भी कसरत से इन चीज़ों के ऊपर रोशनी डाली। तो आइए इसको हम आगे मौजू को लेकर चलते हैं, और इसका आगाज कुरान मजीद के उन मकामात से करते हैं कि जहां पर हमें वक्त की तरफ तवज्जो दिलवाई गई है। नाजरीन मोहतरम, मैंने सूरतुल असर, जिसकी अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा में तिलावत की, इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं कि जमाने की कसम, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत जमाने की, टाइम की, वक्त की कसम खा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की वैसे ये शान है कि वो जिस मर्जी शय की चाहे वो कसम खाए, लेकिन अमूमन रुझान यही नज़र आता है कि वो उसी शय की कसम खाता है कि जिस शय के बारे में बड़ी अजीब बात, जिस शय में ताज्जुब पाया जाता, जिस शय में अजुब पाया जाता, जिस शय में कुछ खासियत पाई जाती हो, कोई शय जो बाकी अशिया में मुनफरद मुकाम रखती हो, अल्लाह पाक उसी की कसम खाता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सूरत में वक्त की कसम खाई कि जमाने की कसम, जिसकी गर्दिश इंसानी हालात पर गवाह है, यानी ये जो वक्त गुजरता है ये इंसानी हालात पर गवाह है, इसलिए अल्लाह पाक इसकी कसम खाता है। फिर फरमाता है कि बेशक इंसान खसारे में है। अब इसकी बहुत सारी तफासीर हैं, लेकिन आज हमें अपने मौजू से मुतल्लिक जो बात समझ आ रही है कि अल्लाह पाक फरमा रहा है कि कसम है जमाने की, इंसान खसारे में है, या यूं कह लें कि कसम है वक्त की कि इंसान खसारे में है, कि ये इंसान इस वक्त के साथ कूप विद नहीं कर सकता। ये वक्त तेज है, ये वक्त चलता जाता है, और ये इसके काबू में नहीं आता, और ये इस वक्त की रफ्तार को हरा नहीं पाता, और ये खुद हार जाता है। इसलिए ये इंसान, कसम है वक्त की कि इंसान खसारे में है कि पूरा नहीं होता। फिर फरमाया, सिवाय उन लोगों के जो ईमान ले आए और नेक अमल करते रहे, और मुआशरे में एक दूसरे को हक की तलकीन करते रहे, और तबलीग हक के नतीजे में पेश आमद मसाइब व आलाम में बाहम सब्र की ताकीद करते रहे। अगले हिस्से में एक्टिविटीज का जिक्र फरमाया है कि नेक अमाल करते रहे ईमान लाने के बाद, फिर एक दूसरे को हक की तलकीन करते रहे, और फिर मुश्किलात के सामने सब्र का पैकर बनकर खड़े रहे। यानी अल्लाह पाक ने फरमाया कि कसम है वक्त की, ये एक ऐसी शय है कि इंसान इसको हरा नहीं पाता, हार जाता है, यानी इंसान खसारे में है। हाँ, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने इस वक्त का सही इस्तेमाल कर लिया। कैसे कर लिया? ईमान लाकर नेक आमाल की सूरत में इस्तेमाल कर लिया, हक बात के साथ खड़े रहने की सूरत में इस्तेमाल बेहतर कर लिया, और मसाइब व आलाम पे सब्र करके, यानी अपने आप को जामिद ना होने दिया,
متحرک رکھا، جمود کا شکار نہ ہونے دیا، اپنے آپ کو ہمیشہ متحرک رکھا۔ فرمایا کہ جس نے ان امور کے ساتھ اس وقت کو صحیح انداز میں استعمال کر لیا وہ خسارے میں نہیں ہے، باقی ہر انسان خسارے میں ہے کہ جس نے وقت ضائع کر دیا، وقت اس پر سے گزر گیا، اس کے ہاتھ میں آیا۔ تو یہ وقت کا ماجرا ہے جو ہم سے مینج نہیں ہو پاتا۔ اسی طرح قرآن مجید کے اور مقامات کی طرف اگر دھیان ڈالیں تو ہمیں بے شمار آیات مبارکہ ایسی نظر آتی ہیں جس کے اندر اللہ رب العزت وقت کی اہمیت بیان فرما رہا ہے اور مختلف امور کو، مختلف چیزوں کو، مختلف واقعات کو وقت کے ساتھ قید فرما رہا ہے اور بار بار متوجہ فرماتا ہے قرآن مجید کا مطالعہ کرنے والے کو کہ ہر شے وقت کے ساتھ متعین ہے اور ہر شے اپنے وقت پر ہوتی ہے اور ہر شے کے لیے ایک خاص وقت مقرر ہے۔ جیسا کہ غور مقام پر اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی اللہ کی کتاب میں 12 مہینے لکھی ہے، جس دن سے اس نے آسمانوں اور زمینوں کے نظام کو پیدا فرمایا تھا ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، یہی سیدھا دین ہے، سو تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، اور تم بھی تمام مشرکوں سے اس طرح۔ آگے پھر یہ ایک تسلسل آیت کا جاری ہے۔ تو یہاں پر بھی اللہ رب العزت نے وقت، مہینوں کا تعین، مدت، پھر اس میں 4 مہینے حرمت والے، یعنی ٹائم فریمز پہ اللہ رب العزت نے چیزوں کو قائم فرمایا ہے، اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ انلمیٹڈ ٹائمز کے ساتھ چیزیں نہیں ہیں، ہر چیز کو اللہ پاک نے وقت کے ساتھ قید کیا ہے اور بانٹا ہے۔ یعنی اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے وقت کو 12 مہینوں میں تقسیم کر دیا اور پھر ان 12 مہینوں کی بھی تقسیم الگ الگ انداز میں کی ہے۔ تو یہ اللہ کی سنت ہے کہ وہ سال کو 12 مہینوں میں یوں تقسیم فرماتا ہے اور پھر اس وقت کو فردر تقسیم فرماتا ہے حرمت رکھنے والے مہینوں اور نارمل مہینوں کے ساتھ، پھر اسی سال میں کئی ایام خاص فرما دیتا ہے، کچھ راتیں خاص رکھتا ہے، ان راتوں کو بھی وقت کے ساتھ قید کرتا ہے، پھر اس میں بھی وقت کا تعین دیتا ہے کہ فلاں وقت اللہ رب العزت آسمانی دنیا پر تشریف لاتا ہے، فلاں وقت فرشتے اترتے ہیں، فلاں وقت یہ کام انجام پاتا ہے۔ تو اللہ پاک ہر چیز کے لیے وقت مقرر فرماتا ہے۔ تو ہمیں ایک خاص پیغام ارشاد فرما رہا ہے، قرآن مسلسل ہمیں ایک خاص پیغام دے رہا ہے کہ ٹائم کے ساتھ زندگی ہے، جو ٹائم مینجمنٹ نہیں کر سکتا اس کی زندگی بیکار ہے، جس کے پاس ٹائم مینجمنٹ کا سلیقہ نہیں ہے وہ انسان تو ہے، وہ جیتا ہے، وہ کھاتا پیتا ہے، لیکن وہ نتائج پیدا نہیں کر سکتا جو ایک بہتر انداز میں ٹائم مینجمنٹ کرنے والا شخص پیدا کر سکتا ہے۔ تو یعنی یہ ٹائم مینجمنٹ اللہ پاک کی بھی سنت ہے، اس آیت مبارکہ سے یہ بات سمجھ آتی ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، اور ہم نے رات اور دن کو اپنی قدرت کی 2 نشانیاں بنایا، پھر ہم نے رات کی نشانی کو تاریک بنایا اور ہم نے دن کو روشن بنایا، تاکہ تم اپنے رب کا فضل، رزق تلاش کر سکو اور تاکہ تم برسوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو، اور ہم نے ہر چیز کو پوری تفصیل سے واضح فرمایا۔ یہاں پر بھی اللہ رب العزت اس آیت مبارکہ میں بھی اسی ٹائم مینجمنٹ کی اہمیت پر روشنی ڈال رہے ہیں، اور یہی ارشاد فرمایا قرآن مجید میں کہ اللہ پاک نے دن اور رات کی تقسیم بھی ٹائم مینجمنٹ فرمائی ہے، تاکہ رات کے لمحات میں تم آرام کر سکو اور دن کی روشنی میں اپنا معاش تلاش کر سکو، اپنا رزق حاصل کر سکو، رزق کے لیے کوشش کر سکو، محنت کر سکو اور کام کر سکو۔ یعنی اللہ پاک نے وہاں پہ بھی ڈویژن آف ٹائم اس طرح فرمائی ہے کہ یہ وقت آرام کا ہے، یہ وقت کام کا ہے۔ تو یہاں پر بھی ہمارے لیے میسج ہے۔ اسی طرح ایک اور مقام پر ارشاد ہوا، وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو اور دن کو روشن بنایا تاکہ تم اس میں کام کاج کر سکو، بے شک
इसमें इन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर से सुनते हैं। यहां पर भी अल्लाह पाक ने टाइम मैनेजमेंट की तरफ इंसान की तवज्जो मबजूल करवाई कि अल्लाह पाक ये वक्त और वक्त का तायुन ये अल्लाह की निशानियों में से है, और जो इसको जिंदगी में दाखिल कर ले तो वो यकीनन उसकी जिंदगी को सोना बना देता है, वो उसकी जिंदगी को कितना हसीन कर सकता है, वो उसकी जिंदगी को कितना प्रोडक्टिव कर सकता है। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह नमाजों के औकाते कार का अगर हम तज़करा करें, अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं सूरत निसा में कि बेशक नमाज मोमिनों पर मुकर्ररा वक्त के हिसाब से फर्ज है। यानी ये नहीं फरमाया कि 24 घंटे में 5 नमाजें हैं तो बस ये 5 नमाजें 24 घंटे में पूरी कर लो, वो ये भी फरमा सकता था, लेकिन नहीं, उन नमाजों को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खास औकात में मुकर्रर फरमाया है। अगर वो उस वक्त के अंदर अदा न की जाए तो वो नमाज कज़ा हो जाए, और अजर व सवाब जो कज़ा नमाज का है वो यकीनन कम है अदा नमाज से। तो अल्लाह पाक ने उसको भी मुकर्रर फरमाया, हमें ये मैसेज देने के लिए डिसिप्लिन है कि कोई काम जो करने वाला है वो लेट करके भी हो सकता है, वो काम अदा हो जाएगा लेकिन वो काम अपनी अहमियत में कम हो जाएगा उससे कि जो अहमियत उसकी तब बाकी रहती जब वो अपने वक्त पर कर दिया जाता। इसी तरह जैसे मैंने इब्तिदा में फर्स्ट मूवर्स एडवांटेज की बात की, कोई कंपनी कोई ऑर्गेनाइजेशन किसी ख्याल के साथ सबसे पहले जंप इन करती है सोसाइटी में तो जो बेनिफिट वो लेगी बाद में दाखिल होने वालों को भी मिलेगा, लेकिन वो फर्स्ट मूवर्स एडवांटेज नहीं कहलाएगा, जमीन आसमान का फर्क होगा। इसी तरह अल्लाह पाक ने उन नमाजों के औकात मुकर्रर फरमाए। हम कई बार कहते हैं ना कि चलो वो थोड़ा लेट हुआ है काम लेकिन काम हो तो गया, नहीं, काम को अपने वक्त पर अंजाम देना ये अल्लाह की सुन्नत है, ये अल्लाह के निजाम की सुन्नत है, और जो शख्स इस निजाम के मुताबिक जिंदगी गुजारता है उसके अंदर फिर वो उस निजाम की बरकात महसूस करता है, और जो शख्स उस निजाम में सुस्ती और काहली का शिकार हो जाता है अपने निजाम में और वक्त की मैनेजमेंट में तो वो अपने काम के असरात को भी उसी तरह मध्यम और फेड होता देखता है। नाज़रीन गरम, इसी तरह ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अल्लाह पाक जब खिताब फरमाता है कुरान मजीद का सूरत मुजम्मिल का मुकाम कि ऐ कमली की झुरमट वाले हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रात को नमाज में क़याम फरमाया करें मगर थोड़ी देर के लिए, फिर आधी रात या इससे थोड़ा कम कर लें या इस पर कुछ ज़्यादा कर दें, और खूब कुरान मजीद खूब ठहर ठहर कर पढ़ा करें। यानी अल्लाह पाक ताइदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ियामुल लैल के हवाले से इरशादात फरमा रहे हैं, लेकिन वहाँ पर भी वक्त की कैद के साथ लिमिटेशन के साथ किस काम को कितना वक्त देना है, कितना किस काम को कितना वक्त नहीं देना, कौन सा वक्त किस काम के लिए मुनासिब है, कौन सा वक्त क़याम के लिए मुनासिब है, कौन सा वक्त आराम के लिए मुनासिब है, कितना वक्त क़याम को देना है, कितना वक्त आराम को देना है, अल्लाह पाक इतनी इतनी बारीक डिटेल्स भी इरशाद फरमा रहा है। तो मुझे तो यूं महसूस होता है कि अल्लाह पाक के कुल निज़ाम में वक्त एक ऐसी ख़ास शय है कि जिसके ऊपर अल्लाह पाक ने हर चीज़ को उस्तवार कर रखा, उसका पूरा निज़ाम जब से उसने तख्लीक फरमाई है, एक वक्त ऐसी शय है, एक ऐसी चाबी है कि जिसके बगैर कोई शय मुमकिन नहीं है, हर चीज़ के लिए तराजू है, ये तोलता है, जिस शय को उनको फ़ायदा पहुंचाना है तो काम आता है, जिस शय को नुकसान पहुंचाना है तो ये बात समझ आ जाती है। इसी तरह कुछ अहादीस से मुबारका का जायज़ा लेते हैं वक्त की अहमियत के हवाले से। हज़रत इबन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि ताइदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 चीज़ों को 5 चीज़ें से पहले गनीमत जानो, 5 चीज़ों को 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो। फिर इरशाद फरमाया
अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले गनीमत जान, अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले गनीमत जान, अपनी खुशहाली को अपनी तंगदस्ती से पहले गनीमत जानो, अपनी फरागत को अपनी मशगूलियत से पहले और अपनी ज़िंदगी को अपनी मौत से पहले गनीमत जानो। नाज़रीन मोहतरम, इस हदीस मुबारक के अंदर भी वक्त की अहमियत उजागर की जा रही है। आकर इस्लाम ने फरमाया कि जवानी एक ज़माना है, एक वक्त है, इसकी कदर जानो इससे पहले कि बुढ़ापा आ जाए, और वो काम, वो मेहनत, वो मुस्तैदी, वो रिजल्ट्स जो जवानी में पैदा कर सकते हो वो बुढ़ापे में यकीनन नहीं कर सकते। जिस्म में वो इस्तेतात नहीं रहती, वो वक्त नहीं रहता, इंसान बीमारियों का शिकार हो जाता है, इंसान के पास फिर वो वक्त नहीं। हमारे नौजवान है, यूथ है, आज आप लोग मुस्तैदी से मिशन का जिस तरह काम करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, सेहतमंदी के ज़माने में जिस तरह आप लोग खिदमत खल्क में मसरूफ़ हैं, दावत के कामों में मसरूफ़ हैं, इस मिशन की तरफ दावत देते हैं और अल्लाह और उसके रसूल की तरफ दावत देते हैं, इस्लाह के कामों में जिस तरह मसरूफ है, यकीनन बुढ़ापे में वो इफेक्ट हो जाती है सिचुएशन, उम्र और जिस्म का तकाजा है। तो फरमाया अपनी जवानी को गनीमत जानो, यानी इस जवानी के ज़माने की कदर करो। फिर फरमाया कि सेहत को अपनी बीमारी से पहले, यानी कि इंसान को पता नहीं है कि कब उसे बीमारी आनी, जैसे कोरोना हर तरफ चल रहा है, इसी को पता नहीं है कि कब वो किस बीमारी का शिकार हो जाए, पता नहीं ज़्यादा ज़िंदगी बाकी है भी या नहीं। तो फरमाया कि सेहत को गनीमत जानो, उस वक्त की ज़माने की कदर करो। फिर फरमाया कि खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, अल्लाह पाक ने अगर किसी को खुशहाली अता फरमाई है, माल असबाब में फरावानी दे दी है, तो इंसान कहता रहता है कि शायद उसके पास ये फरावानी हमेशा रहेगी, मैं बाद में अल्लाह की मखलूक पे खर्च कर लूँगा, अल्लाह के दीन पर बाद में खर्च कर लूँगा, अभी देर नहीं हुई। नहीं, फरमाया कि जब जो है उसमें से अल्लाह के दीन पर खर्च कर लो, अल्लाह की मखलूक पर खर्च कर लो, अपने माल से अपनी आखिरत में कुछ फ़ायदा आज पहुँचा लो, क्योंकि तुम्हें पता नहीं कि कब तंगदस्ती आ ले तुम्हें। तो फरमाया कि इस बमानी की भी कदर जानो। फिर फरमाया फरागत की मशगूलियत से, इंसान अपनी स्टडीज़ के ज़माने में, नौजवानी में, जवानी में उसके पास बड़ा वक्त होता है जो वो अमूमन ज़ाया कर देता है अपने दोस्तों के साथ, घूमने फिरने में, गप शप में, महफिल गीबत में, चुगली में, एक दूसरे की बैक बाइटिंग में, बातों में बहुत ज़ाया करता है। नाज़रीन मोहतरम, जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में चला जाएगा फिर शायद उसके पास इतना वक्त ना हो, फिर वो उसकी हसरत रह जाती है कि जवानी में मेरे पास बड़ा वक्त था, मैं सही खैर के कामों में तब लगा लेता, आज मैं चाहता हूँ लेकिन मुझे फुर्सत नहीं मिलती, फुर्सत के लम्हात मुयसर नहीं आते। तो फरमाया कि फरागत को मशगूलियत से पहले, और फिर फरमाया कि ज़िंदगी को मौत से पहले, कि इंसान को पता नहीं है कि कब उसे मौत आ ले। फरमाया कि अपनी ज़िंदगी की कदर जानो, इस वक्त की कदर जानो, इस ज़माने की कदर जानो कि जब तुम्हें अल्लाह पाक ने सेहतमंद ज़िंदगी अता कर रखी है, इससे अपनी आखिरत सवार लो, कुछ खैर का काम कर लो, इस दुनिया में कामयाबी का काम कर लो, तालीम हासिल करने का काम कर लो, अपने घर बार बच्चों के लिए कुछ कर लो, जिस दीन की खिदमत में मिशन के साथ जुड़े हो कुछ कर लो, इससे पहले कि वो घड़ी आ जाए जिसकी हम में से किसी को खबर नहीं, जिसे हम मौत कहते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, यहाँ पर भी दायदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त की अहमियत की तरफ हमारी तवज्जो मबजूल करवा रहे हैं। नाज़रीन गिरामी, ये वक्त एक ऐसा ज़र है, एक ऐसा माल है, एक ऐसी मता है जिससे हमें संभाल संभाल के खर्च करना है, मगर अफसोस हम लोग परवाह नहीं करते, हम फिक्रमंद नहीं हैं, जिस चीज़ की वक्त नहीं है उसे खर्च करते तो 100 मरतबा सोचते हैं, लेकिन ये वक्त जो इतना कीमती है जिसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते, उसको खर्च करते बिल्कुल नहीं सोचते, हिचकिचाते नहीं हैं, पूरे अय्याम के अय्याम ऐसे ज़ाया कर देते हैं कि जैसे माल मुफ्त दिले बेरहम कहते हैं ना, तो ये
वक्त के साथ हम करते हैं। इसी तरह ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और मुकाम पर आपने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन बंदे के दोनों कदम यानी उसके पांव उस वक्त तक अपनी जगह से नहीं हिलेंगे जब तक उससे सवाल ना हो जाए कि उसने अपनी उम्र कहाँ ख़त्म की, अपने जिस्म को किन कामों में सर्फ किया, अपने इल्म पर किस कदर अमल किया, अपने माल को कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया। हम तो यहाँ दुनिया में अकाउंटेबिलिटी से घबराते हैं ना। नाज़रीन ने मोहतरम ज़रा उस माशर के दिन की अकाउंटेबिलिटी को याद करें कि अल्लाह पाक ने वहाँ पूछ लेना है ये उम्र कहाँ गुजारी, इस उम्र के औकात कार और वक्त को कहाँ सर्फ किया, फिर इस जिस्म को किन कामों में मसरूफ़ किया और इस जिस्म से क्या काम लेते रहे, फिर अपने इल्म की कदर जानी कि ना जानी, जितना तुमने सीखा क्या उस पर अमल किया या ना किया। इसी तरह एक और हदीस मुबारक अकल सलाम ने इरशाद फरमाया, दुआया कलिमात है अकल सलाम ने फरमाया कि मेरे मौला मेरी उम्मत के सुबह उठने में बरकत पैदा करना। यानी यहाँ पर भी वक्त की तरफ तवज्जो दिलवाई, जैसे कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने फरमाया ना कि रात आराम के लिए और दिन काम काज के लिए अल्लाह पाक ने बनाया। हुजूर ने भी यहाँ इरशाद फरमाया कि मौला मेरी उम्मत के सुबह उठने में बरकत दे, क्योंकि सुबह मेहनत का वक्त है, सुबह रोजगार कमाने का वक्त है, सुबह माश कमाने का वक्त है, सुबह काम करने का वक्त है। तो फरमाया कि इस हदीस मुबारका से हमें तवज्जो दिलवाई है कि सुबह की अहमियत समझें, उसे सो के ना गुजारा करें, सुबह काहिली या सुस्ती का शिकार ना हुआ करें, बल्कि जाने कि सुबह के लम्हात में बरकत है। इसीलिए सैयद आयशा सदीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया कि तलब मुआश और ज़रूरियात की तकमील के लिए सुबह सवेरे उठो को सुबह खेजी में बरकत और कामयाबी है। क्यों? क्यों अल्लाह पाक से ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह के लम्हात में लिए बरकत मांगी है। तो अल्लाह पाक ने सुबह के फ्रेश लम्हात में अल्लाह पाक ने कामयाबी रखी है, नतीजा खेजी रखी है, बरकत रखी है। इसलिए नाज़रीन मोहतरम, जिन लोगों को सुबह सवेरे उठकर काम करने की आदत है और जिंदगी भर एक अपने मामूल के साथ फ्रेश रहते हैं, यूँ हम यानी हमारे पास एक 100 रीजंस होती हैं। हर इंसान कहता है मैं लेट नाइट तक काम करता हूँ, मेरे मामूलात मुख्तलिफ हैं, सुबह सोता हूँ फिर मैं लेट उठता हूँ। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, हालात वाकयात तो मुख्तलिफ होते रहते हैं, लेकिन मैं जनरली अर्ज कर रहा हूँ कि जिन लोगों का मामूल है सुबह सवेरे अपनी ज़िंदगी का और टाइम शुरू करने का अलग सुबह, वो जानते हैं इसकी अहमियत को कि इंसान अपने इंटेलेक्ट के एतबार से, मेंटल अलर्टनेस के एतबार से सुबह के वो लम्हात इतने कीमती हैं, इतने प्रोडक्टिव हैं कि इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। और इंसान सुबह अपनी जो वक्त काम शुरू करता है वो अलग सुबह जो काम करना चाहेगा वो इतनी तेजी से अंजाम दे देता है कि जो दोपहर को या उसके बाद के लम्हात में शुरू किए गए काम कई बार तवील होकर रात तक चले जाते हैं और बखूबी अंजाम नहीं पाते जो सुबह की फ्रेशनेस में इंसान कर सकता है। उसकी वजह हमें समझ आती है कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है सुबह के लम्हात के लिए कि हुजूर ने अल्लाह से उस सुबह के लम्हात में अपनी उम्मत के लिए बरकत मांगी। यहाँ पर भी वक्त की अहमियत वाजे। इसी तरह एक और हदीस मुबारका, इसको रिवायत किया गया है जिसके अंदर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफों में ये बात भी थी। यानी आका अलैहिस्सलाम सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से इरशाद फरमा रहे हैं कि बात थी कि अक्लमंद आदमी के लिए जबकि इसकी अकल काम करे लाजिम है कि वो अपने औकात और इस तरह तकसीम करे कि इसकी कुछ घड़ियां ऐसी हों कि इनमें अपने रब से मुनाजात करे, कुछ घड़ियां ऐसी हों कि इनमें अपने नफ्स का मुहासबा करे यानी अपने किए गए काम का जायजा ले, और फिर एक घड़ी ऐसी हो
जिसमें वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से रिज्क तलाश करे, और फिर एक घड़ी ऐसी हो कि अपनी दीगर जरूरियात जिंदगी को पूरा करने के लिए निकाले। कितनी खूबसूरत हदीस मुबारका है कि आका अलैहिस्सलाम ने सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तालीमात से आपने वक्त की तकसीम फरमाई कि मैनेज अपने वक्त को ऐसे करो कि एक वक्त अल्लाह के लिए निकालो, अल्लाह की इबादत के लिए, उसके हुजूर मुनाजात के लिए, उसको याद करने के लिए, अपने दीन के लिए, अपनी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के लिए, अपनी स्पिरिचुअल अपब्रिंगिंग के लिए। फिर एक वक्त निकालो फिक्र के लिए, तफक्कुर के लिए, मुहासबा के लिए कि देखो कि मेरे किए गए काम ठीक हैं, इनमें मैं गलती तो नहीं कर रहा। यानी फिक्र के लिए भी वक्त निकालो, जो आजकल हमारे पास नहीं होता। हम इतने बिजी हैं अपने स्केड्यूल्स में कि हम डेवलपमेंटल वक्त नहीं है हमारे पास। एक ऐसे वक्त की चक्की में हम चलते चले जाते हैं, बस रोज काम अंजाम देते हैं, हम रुक के सोचते नहीं हैं कि क्या ये चाल ठीक है जिस पर चलते जा रहे हैं हम, या कुछ और करने की जरूरत है, कुछ बेहतर किया जा सकता है, इसको क्या इंप्रूव किया जा सकता है, कुछ नए आइडियाज, कुछ नए थॉट्स के लिए, कोई फूड फॉर थॉट, इन सब कामों के लिए नहीं है। फरमाया कि ये मुहासबा है, इसके लिए भी घड़ी हो। फिर फरमाया एक घड़ी रोजगार और मुआश कमाने के लिए होनी चाहिए, फिर एक घड़ी अपनी बाकी जिंदगी की जरूरियात जिसमें अहलो अयाल हैं, बच्चे हैं, उनकी तरबियत है, रिश्तेदार हैं, दीगर खानदान के मामलात हैं, उनको सोशल लाइफ है, उसको अंजाम देने के लिए। यानी चार हिस्सों में आपने वक्त को तकसीम फरमाया। एक हिस्सा यानी अपनी प्रोडक्टिव काम के वक्त को आराम के अलावा, फरमाया कि एक हिस्सा अल्लाह की इबादत को दो, एक हिस्सा तफक्कुर और अपनी मुहासबा को दो, फर्दर डेवलपमेंट को, सोच को दो, एक हिस्सा अपने मुआश को दो, एक हिस्सा अपनी सोशल लाइफ, बीवी बच्चों औलाद के लिए, वालदेन के लिए निकालो। बड़ी प्यारी तकसीम फरमाई। इसी तरह हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आज का दिन बाजी यानी मुकाबले का है, कल का दिन मुसाबकत का है, और इंतहा जन्नत है, और दोजख में जाने वाला हलाक होने वाला है। यानी आपने हाल और मुस्तकबिल पर बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमा दी कि हाल सोने का वक्त नहीं है, हाल मुकाबले का वक्त है, मेहनत का वक्त है। फिर मुस्तकबिल यानी कल मुसाबकत का वक्त है, और मंजिल जन्नत है। यानी जन्नत से पहले एक मुसलमान दुनिया में ब्रेक नहीं लगाता, उसकी जिंदगी में जमूद नहीं आता, वो अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक काम करता रहता और सिर्फ काम करता रहता। उसकी जिंदगी में कोई रिटायरमेंट का तसव्वुर नहीं होता। हाँ, एक काम से रिटायर हो जाता है, फिर कोई और काम शुरू कर लेता है। जिंदगी में कुल्लियतन फारिग हो जाना एक मुसलमान की जिंदगी में सबसे बेकार काम। तो इस तरफ आपने तवज्जो दिलवाई। इसी तरह एक और बड़ी प्यारी हदीस मुबारक है, हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला ने एक रोज ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ ऐसा वक्त भी होता है जो बच्चों के साथ हंसने खेलने पे गुजर जाता है, उसमें तो जिक्र इलाही नहीं होता। तो उन्होंने बुनियादी तौर पर पूछ रहे थे, क्या ये ठीक करते हैं हम कि बच्चों के साथ हंसने खेलने में हमारे अपनी औलाद के साथ गुजरता है, उसमें तो जिक्र इलाही नहीं कर रहे। तो ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई, हुजूर ने फरमाया कि ऐ हंजला, तो ये ऐसे ही है कि एक साथ जिक्र इबादत की हो और एक साथ कारोबार दुनिया की हो। तो इसी तरह एक वक्त औलाद की तरबियत के लिए, औलाद को वक्त देते हैं, क्वालिटी टाइम देते हैं, उनके साथ स्पेंड करते हैं, तो ये जायज़ है उसकी अहमियत की तरफ। और ये जुमला आकल सलातम ने तीन बार इरशाद फरमाया कि इसमें क्या हर्ज है कि जैसे एक साथ इबादत की है, एक साथ कारोबार की है, तो ये साथ बच्चों के लिए है। नाजरीन मोहतरम, इसी तरह एक और हदीस मुबारक, सैयद आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला इरशाद फरमाती हैं कि हजूर नबी अक्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर इंसान की तख्लीक 360 जोड़ों के साथ की गई है। यानी जो हमारे जॉइंट्स हैं बॉडी के, जोड़, फरमाया अकल सलाम ने कि हर इंसान की तखलीक 360 जॉइंट्स ऑफ द बॉडी। जो शख्स
एक दिन में अपने जिस्म के इन 360 जोड़ों की तादाद के बराबर। अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, सुभान अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह कहता है, फिर लोगों के रास्ते से पत्थर या कांटे या हड्डी को हटाता है, नेकी का हुक्म देता है या बुराई से रोकता है, तो उस दिन वो उस तरह चल रहा होता है कि इसने अपने आप को जहन्नुम की आग से बचा लिया। यानी यहां पर भी उस वक्त की अहमियत, अल्लाह पाक ने इंसानी जिस्म में 360 जोड़ पैदा फरमाए और फिर फरमाया कि हर उस जोड़ का कर्ज अदा करता है, कैसे, जब मुसलसल उस पूरे दिन में किसी ना किसी काम में मसरूफ रहता है, मदद में या किसी को हक की बात कहने में या किसी को बुराई से रोकने में, यानी वो मसरूफ दिन गुजार दे इन अच्छे अमूर के अंदर, तो उसने अपने तमाम 360 जोड़ों का हक अदा कर दिया। यहाँ पर एक वैसे एक और नुक्ता खास अकीदे का और ज़ौक का मैं अर्ज करता चलूँ। नाज़रीन मोहतरम, साइंस एक तवील अरसे तक, बड़ी लेटली ईयर, ये इस सोच पर कायम और दायम रही कि इंसान का जिस्म 340 जोड़ रखता है, यानी 340 जॉइंट्स पर मबनी है, और साइंस अपनी पूरी स्कैन्स के साथ जिस्म में झांक के ये तहकीक करके पहुंची। और ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले, उस जमाने ना कोई स्कैनर्स थे, ना कोई एमआरआई मशीन थी, ना कोई एक्सरेज थे, साइंटिफिक कुछ मौजूद नहीं था, उस जमाने में इरशाद फरमाया कि इंसान की तखलीक अल्लाह ने 360 जोड़ों के साथ की है। अब साइंस को तो 340 नजर आए, बाद अजा फिर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस फरमान की रोशनी में साइंसदानों ने फर्दर खोज लगाई तो समझ आई कि 10-10 जोड़ इजाफी दो कानों में भी अल्लाह पाक ने डाल रखे हैं, जिस पर साइंस की निगाह नहीं गई थी। यानी हमारे ये छोटे कान भी, इनमें भी बारीक बारीक 10-10 जोड़ हैं, यानी 20 जोड़ यहां पर थे जिनको साइंस गिनना भूल गई थी। और जो ये ऑक्यूपेंचर के जो स्पेशलिस्ट चाइनीज होते हैं, उन्होंने इनकी तहकीक की कि यहाँ पर जोड़ मौजूद है। तो कुर्बान जाए ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत और हुजूर की निगाह पर कि ये आज मशीनें हमें ये चीज़ें बताती हैं, तो ये हमारा ईमान पुख्ता करती है ये चीज़ कि हुजूर 1400 साल पहले सही अदद बता देते हैं, और क्यों ना बताएं। बनाने वाला खुद जब बताता होगा हुजूर को कि मैंने इतने जोड़ों पर इंसान बनाया है, तो वो बात कैसे गलत हो सकती है। साइंस अपनी सोच में पीछे हो सकती है, एक वक्त पर वहां पहुंचेगी, हुजूर ने पहले वो चीज इरशाद फरमा दी है। तो यही बात नाज़रीन गिरामी मैं अर्ज कर रहा हूं कि टाइम मैनेजमेंट पर 1000 मुफक्किरीन आज, वेस्टर्न स्कॉलर्स, इंटेलेक्चुअल्स, प्रोफेसर्स, ट्रेनर्स, 1,00,000 बातें आज करते फिरें, जो बात हुजूर ने इरशाद फरमा दी है और सलफ सालिहीन औलिया की बुजुर्गों की बातों से हमें खैर की बात जो इस मैनेजमेंट में समझ आ जाएगी, ये ट्रेनर्स बाद में वहां पहुंचते हैं। सिर्फ फर्क ये है कि हम अपने लिटरेचर से जुड़े नहीं, वो इल्म नहीं जानते, उस तरफ मुताला नहीं रखते, जबान की कमी महसूस होती है, और इस लिटरेचर के साथ हम अमूमन आम जो अवेलेबिलिटी होती है मुताला कर लेते हैं, तो हमें लगता है शायद ये नई बात है। बल्कि नाज़रीन मोहतरम, ये सब वो बातें हैं जो पहले हुजूर की बारगाह से ये सब इरशाद हो गई है, और ये बाद में समझने वाले इनको हमें समझाते रहते हैं। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, वक्त के हवाले से एक और मुकाम पर आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला की राह में एक दिन और एक रात अलर्टनेस के साथ, यानी चाको चौबंद रहता है, फ्रेश माइंड के साथ, एक्टिव, मुतहर्रिक, यानी लेजी नहीं, फरमाया अल्लाह के हुजूर एक दिन कोई चाको चौबंद गुजारे जिसमें प्रॉपर मेहनत करके अपना रिज़्क़ हलाल कमाए, फिर अल्लाह के दीन की नौकरी कर रहा हो, उसकी मखलूक की टाइम पर खिदमत करे, वक्त पर अपनी नमाजों को अदा करे, जो खैरात का अमल उस दिन में वाजिब है उस पर वो टाइमली करे,
अगर वालदेन की खिदमत, उनकी जरूरत पूरी करना, औलाद बीवी बच्चों की जरूरत पड़ना उस दिन पर वाजिब है, तो वो टाइमली अदा करे, किसी चीज को आगे पीछे अपने वक्त से ना हटाए, टाइमली हर चीज इतना अलर्ट गुजारे कि पूरे दिन में हर चीज जो उस पर अल्लाह उसके रसूल की तरफ से वाजिब थी, चाहे वो हुकूकुल्लाह से मुतल्लिक हो या हुकूकुलिबाद से मुतल्लिक, हर चीज अपने वक्त पर अंजाम दे दे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये ऐसे है अल्लाह के हुजूर जैसे उसने एक महीना रोजा रखा और रातों को क्याम किया एक महीना तक, उसको इतना अजर मिलेगा। ये वक्त की अहमियत है कि वो यानी एक दिन अल्लाह के हुजूर वक्त जाया ना करे, हर चीज अपने वक्त पर करे, लेजी ना हो, जितना सोने की जरूरत है उतना सोए फिर उठ जाए, अपने वक्त पर नमाजें पढ़े, खैरात करे, हिदायत का काम करे, तालीम हासिल करे, तालीम दे, रिस्क मुआश कमाए जाकर खैर खैराली करे, लोगों को जो यादत करने का काम है लोगों की यादत करे, जिसको जो कर पूरे दिन में अपने वाजिबात अदा करे। अगर मिशन का काम करता है, तंजीम का काम करता है, तहरीक का, दावत का काम करता है, अपने पूरे दिन में नो पोस्टपोनमेंट ऑफ वर्क, तो फरमाया उसे एक महीने के रोजे और एक महीनों की रातों में क्याम का सवाब मिलेगा। और नाजरीन मोहतरम कुर्बान जाए हमारे वो सारे नौजवान कि जो अपनी पूरी जिंदगियां डेडिकेट करते हैं मिशन के साथ, अल्लाह उसके रसूल की खातिर, दीन के लिए, उनके एक एक दिन के जरा गिन लेना रोजे और उसके अजर सवाब और क़ियामुल लैल उनके गिनते चले जाएं तो बात कहाँ चली जाती। फिर यहां बात खत्म नहीं हुई, ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इरशाद फरमाया कि एक महीने का उसे सवाब मिलेगा और अगर कोई शख्स इस दौरान फौत हो जाए यानी कि अल्लाह के हुजूर सुस्त ना हो, चाको चौबंद अल्लाह के हुजूर नौकरी करता और इस हाल में वो मर जाए तो उसके नामा आमाल में ये इंदराज कर दिया जाएगा कि वो मरने के बाद भी जो उस पूरे दिन में जो उसकी रूटीन थी उसके बराबर अजर जारी रहेगा उसका, यानी हमेशा कयामत तक उसके नामा आमाल में ये अजर लिखा जाता रहेगा, वो खत्म ही नहीं होगा। अगर वो एक्टिव लाइफ जी रहा था, सुस्त नहीं था और पूरा दिन अलर्टनेस के साथ अपने वाजिबात अल्लाह के हुजूर अदा करता था और दीन की नौकरी करता था, हुजूर की नौकरी करता था और उस दौरान मर गया, जैसे भी मौत आ गई, अल्लाह पाक फरिश्तों को कहेगा, यानी एक फरिश्ता जो बुराइयां लिखतेगा उसकी छुट्टी हो गई, उसका काम खत्म, और जो नेकियां लिखतेगा उसे कहेगा अब ये तो चला गया बंदा पर तू क़यामत तक लिखता रहे, इसकी पूरी रूटीन रोज की रोज लिख। कुर्बान जाए मुझे इस बात से हमारे सानिया मॉडल टाउन के शुहदा याद आते कि वो हुजूर की दीन की नौकरी करते करते उन्होंने जाने दे दी और अब क़यामत तक कि कोई किसी को नजर आए या ना आए, वो जिस अलर्टनेस के साथ एक दिन भी अगर उन्होंने 16 जून और 17 जून का चाको चौबंदी के साथ अल्लाह के दीन पर पैरा दिया था, जो अजर उस एक दिन में कमाया था वो हर रोज अल्लाह पाक उनके नामा अमाल में क्यामत तक लिख रहा है, बेहिसाब किताब कोई इसका तसव्वुर नहीं कर सकता कि वो जो एक दिन उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की खातिर सख्त गुजारा था उसका जो अजर सवाब और कीमत अल्लाह के नजदीक है वो अब हर दिन लिखी जाती है, नहीं। तो नाजरीन मोहतरम कि कोई अगर अपनी जिंदगी में अलर्टनेस के साथ अपने वक्त की अहमियत जानकर हर काम को उसके वक्त पर अंजाम देकर कोई करता चला जाए तो अल्लाह के हुजूर ये कीमत पड़ती है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी हमारा कैलकुलेशंस अजर सवाब की कैलकुलेशंस हमारा जौक नहीं है मिनहाजुल कुरान का, लेकिन वैसे जिसको ये चीज अपील करती है उसके लिए एक इंटरेस्टिंग कैलकुलेशन है। नाज़रीन मोहतरम एक दिन में अगर अल्लाह पाक एक महीने का
रोजों और कयामुल लैल का अजर देता है तो किसी ने अल्लाह के दीन की चाको चौबंदी के साथ और अपने वक्त पर अहमियत जानकर मेहनत के साथ एक महीना नौकरी की हो तो 900 रोजों और 900 रातों में कयामुल लैल का अजर है। और फिर किसी ने इस अंदाज में एक साल नौकरी की हो अल्लाह के दीन की तो नाजरीन मोहतरम 10,800 रोजों और 10,800 रातों में जागने का अजर है। और नाजरीन मोहतरम किसी ने इसी तरह चाको चौबंदी के साथ 10 साल इस्तकामत से नौकरी मिशन की हो और खिदमत करता हो तो 1,08,000 दिन के रोजे और रातों के क्याम का है। किसी ने जिंदगी के 20 साल मिशन को दिए हो और चाको चौबंदी से नौकरी की हो मिशन की अल्लाह के दीन की तो 2,16,000 रोजों और कयामुल लैल यानी रातों के जागने का अजर सवाब है। मैंने पहले कहा मिनहाजुल कुरान का जौक ये सवाब कैलकुलेट करने वाला नहीं है, मैंने फिर भी एक कैलकुलेशन अर्ज की जिससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि अब हर वक्त चाको चौबंद रहकर अपना वक्त अंजाम देने का अजर सवाब क्या है। और फिर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, दुरूद व सलाम, रिज़्क हलाल कमाना, फिर लोगों की हिदायत के लिए सामान करना, गलत और सही में फ़र्क करना, हक के साथ खड़े रहना, मजालिम का हाथ रोकना, मजलूम का साथ देना, गर्ज दीन का मुताला करना, कुरान पढ़ना, दुरूस में शरीक होना, दुरूस का अहतमाम करना, लोगों के लिए इल्म दीन का अहतमाम करना, हिदायत का सामान करना, ये सब उससे जायद है तो अल्लाह पाक उसका मामला कहां पर पहुंचा देता है। और फिर इंसान पूरे दिन के अंदर जो काम अंजाम देता है उन कामों के अंदर फिर सबसे ज्यादा खैर के काम हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत, आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी मुसलमान भाई के काम के लिए चल कर गया यानी मखलूक खुदा के हकूक की बहाली के लिए चाहे जलसा जुलूस करे, चाहे मार्च करे, चाहे धरना करे या हिदायत की बात करता हूँ, जिसने अल्लाह की रजा के लिए एक दिन अपने भाई के लिए निकला तो उसे उसके लिए 10 साल तक एतिकाफ करने से बेहतर वो एक दिन है उसका। इसने लेजीनेस पीछे छोड़ के अपने भाई की मदद की और इसमें मदद ये नहीं है कि सिर्फ उसको बैठ के दर्स व तदरीस की, आप उसके साथ चल के किसी सरकारी दफ्तर चले जाए उसका काम निकलवा दें, किसी गरीब की पेंशन नहीं मिलती उसके साथ जाके उसकी पेंशन निकलवा दें, किसी बेवा की मदद कर दें, किसी जरूरतमंद के साथ जाके उसका मसला हल कर दो, किसी की मदद के लिए उसके साथ चल के थाने ही चले जाएं किसी की चोरी का सामान निकलवाने के लिए, किसी भी तरह की मदद आप अपने भाई के लिए करते हैं। फरमाया उससे 10 साल के इतकाफ से ज्यादा आज वो समाप्त होता है उसे एक दिन के लिए। और फिर फरमाया कि एक दिन का इतकाफ अल्लाह के नजदीक ऐसा है कि ये इंसान और दोजख के दरमियान 3 खंदकों का फासला के कायम कर देता है और एक खंदक इतनी बड़ी है जितनी मशरिक और मगरिब की मुसाफत है उससे भी ज्यादा। और ये 10 साल अल्लाह के हुजूर किसी ने इतिकाफ किया हो तो इतना अजर एक्टिव लाइफ जीने का है अपने वक्त पर। इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक आदमी हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों में अल्लाह तआला के यहाँ सबसे पसंदीदा शख्स कौन है और अमाल में सबसे पसंदीदा अमल कौन सा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तआला के यहाँ सबसे पसंदीदा शख्स वो है जो लोगों के लिए ज़्यादा नफ़ा बख्श हो और अल्लाह ताला की बारगाह में पसंदीदा तरीन अमल तुम्हारा किसी मुसलमान को खुश करना है। अब वो खुश उसकी मदद से ही होगा, उसको लतीफा सुना के तो नहीं करेंगे आप, हकीकी खुशी उसको उसकी तकलीफ दूर करके मुयसर आएगी तो उसको खुश करना है और उसकी तकलीफ दूर करना है, उसका कर्ज अदा करना है, ये अल्फाज हैं हदीस के, और उसकी भूख को मिटाना है,
एक मुसलमान भाई की हाजत रवाई के लिए उसके साथ जाना, मुझे इस मस्जिद नबवी में एक महीने इतिकाफ करने से ज्यादा पसंद है। ये वक्त की अहमियत है, अलर्टनेस है, मेहनत की है। फिर फरमाया कि जिसने अपने गुस्से को रोका, ये एक और चैलेंज है हमारी नस्ल को आज दरपेश, एग्रेशन। फरमाया जिसने अपने गुस्से को रोका अल्लाह ताला उसकी इज्जत की हिफाजत फरमाएगा। फिर जो शख्स ताकत होने के बावजूद गुस्सा पी जाए अल्लाह ताला के आमद के दिन उसका दिल खुशी और मसरत से बाग बाग कर देगा। और जो शख्स अपने मुसलमान भाई के काम की खातिर उसके साथ चल कर जाए हत्ता कि उसके कदम मजबूत रखेगा जिस दिन, यानी रोजे कयामत को कदम पुल सिरात से फिसल रहे होंगे। ये अहमियत है औकात-ए-कार की, मामलात की। नाज़रीन मोहतरम, आगे चलते हैं। इसी वक्त की अहमियत के हवाले से मैं कुछ सूफिया कराम के भी अकवाल मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूं, जो बड़ा मोटिवेशनल है और इंसान समझ सकता है कि उन सूफिया के नज़दीक वक्त की अहमियत और इसको इम्पोर्टेंस टाइम मैनेजमेंट को कैसे देती थी। एक मशहूर कॉल है सूफिया का, आप फरमाते हैं कि वक्त तलवार की मानिद है, वक्त तलवार की मानिद है, किसी काम में लगकर इसे काट लो, नहीं तो ये तुम्हें हसरतों की सूरत में काट देगा। वक्त तलवार की मानिद है, किसी काम में लग के वक्त काट लो, फारिग ना रहना। कहते हैं ना वो, खाली ना बो कुछ कर दी रहो, भावे खाली भांडा भर दी रहो, यानी कुछ ना कुछ करके वक्त काटो, नहीं तो ये हसरतों और फारिग तसव्वुरात, ख्यालात और वसाविज की सूरत में तुम्हें काट के रख देगा। ये फरमाया। इसी तरह एक और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक नकल की गई, आपने फरमाया, इरशाद फरमाया कि दो नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में बहुत से लोग धोखे का शिकार हैं। दो नेमतें अल्लाह की ऐसी हैं जिनके बारे में बहुत से लोग धोखे का शिकार हैं, एक सेहत और दूसरी फराखत। कि इंसान जब सेहतमंद होता है तो हुजूर ने फरमाया वो धोखे में है, उसको वो सेहतमंदी अपनी बीमारी का बारे में सोचने नहीं देती और वो उसे जाया कर देता है, ये भी वक्त से मुतल्लिक। और फरमाया दूसरी फराखत, कि जब उसके पास फरागत है उसे लगता है शायद ये ऐसा ही रहेगा और मैं बाद में खैर के काम को वक्त दे लूंगा और अभी मैं जाया कर लेता हूं, जबकि वो फरमाया कि वो भी उसे धोखे में रखे हुए हैं। इसी तरह इमाम बेहकी ने शोबुल ईमान में एक आकल सलातम की हदीस मुबारक नकल की, आकल सलातम ने इरशाद फरमाया, बड़ी प्यारी बात है, गौर से सुने, हर रोज जब सूरज तुलू होता है तो ये ऐलान करता है। मैंने इसको पढ़ा और रिपीटेडली बहुत देर पढ़ता रहा, मुझे एक अजीब ख्याल में ये बात ले गई कि हर रोज जब ये सूरज तुलू होता है तो ये ऐलान करता है। अब जरा सुनिए वो ऐलान क्या करता है कि आज अगर कोई भलाई कर सकता है तो कर ले, आज के बाद फिर कभी मैं वापस नहीं लौटूंगा। इससे बात क्या समझ आई कि सूरज हर दिन एक नया सूरज तुलू होता है, सूरज तो वही है साइंटिफिकली, लेकिन हर दिन नया चढ़ता है। और ये बात कितनी सच्ची है, जो दिन आज तुलू हुआ है वो फिर कयामत तक वापस नहीं लौटेगा। इस तरह वक्त हमारे हाथ से जा रहा है और यह सूरज हर रोज ऐलान करता है कि जो खैर के काम आज के दिन में अंजाम दे सकते हो दे लो, मैं वापस नहीं लौटूंगा। इसी तरह
इमाम हसन बसरी रजी अल्लाह ताला अनु ने भी इसी हवाले से एक और रिवायत में इरशाद फरमाते हैं कि दुनिया के अय्याम इस तरह गुजर रहे हैं कि कोई दिन नहीं आता मगर हर दिन अपनी जबान हाल से पुकार पुकार कर ये कहता है, ए लोगो मैं नया दिन हूं और जो अमल मेरे अंदर किया जाएगा मैं उस पर गवाह हूं, और जब मेरा सूरज ग़ुरूब हो गया फिर मैं क़यामत तक लौट के नहीं आऊंगा, तुम्हारी हसरत रहेगी कि फलां दिन की कमी पूरी कर लो, तुम उस दिन की कमी पूरी ना कर सकोगे। कितनी अजीब बात वक्त की अहमियत के हवाले से कि हर रोज एक सूरज तुलू होता है और गुरूब होकर दिन खत्म हो जाता है और इस दिन ने क़यामत तक लौट के नहीं आना, और अल्लाह के हुजूर हर दिन गवाह है उस दिन क़यामत के दिन ये दिन उठेगा और ये जवाब देगा, ये गवाही देगा, हाँ मेरे दामन में इस शख्स ने क्या क्या किया था, और जो कुछ नहीं किया होगा वो दिन बोलेगा मौला के हुजूर, उस दिन नहीं छुपेगा। तो फरमाया कि मेरे दामन में आज कर लो जो कर सकते हो, क्योंकि मैं लौटा तो क़यामत तक वापस नहीं आऊंगा, फिर दूसरा दिन आएगा उसके दामन में कुछ करोगे इस दिन की जरूरत पूरी ना कर सकोगे। ये वक्त की अहमियत है जिसको हम भूले हुए हैं। इसी तरह हजरत मुसय्यब बिन राफे अलैहि रहमा, आप रिवायत करते हैं हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, आप फरमाते हैं कि बड़ी प्यारी बात, मैं ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमा रहे हैं कि मैं ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो फारिग और बेकार हो, ना दुनिया का कोई काम करता हो ना आखिरत का कोई काम करता। फरमाते हैं मैं ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो फारिग बैठा हो, ना दुनिया का कोई काम करे, ना यानी कोई माश में निकला हो, ना रिज के हलाल कमा रहा हो, ना नौकरी कर रहा हो, ना कारोबार कर रहा हो, और ना कोई आखिरत का काम यानी दावत तबलीग तालीम का कोई काम कर रहा हो, बस फारिग बैठा हो सोचों के साथ। फरमाया मैं ऐसा बंदा पसंद नहीं करता जैसे अल्लाह के रसूल का सहाबी पसंद ना करे, उसे अल्लाह पाक क्या पसंद फरमाएगा। एक और रिवायत में आप फरमाते हैं बड़ी प्यारी बात, तुम्हारे रोज और शब गुजर रहे हैं, इस तरह गौर से दिल के कानों से सुने ये जुमले उनके, तुम्हारे रोज और शब गुजर रहे हैं, उम्रें कम हैं, तमाम आमाल रिकॉर्ड रजिस्टर किए जाते हैं और मौत अचानक आ जाएगी, बस जो शख्स नेकी का बीज बोएगा वही अनकरीब खुशी से इसकी खेती काटेगा, और जो शख्स बुराई का बीज बोएगा वो अनकरीब शर्मिंदगी की खेती काटेगा, जो बीजोगे वही काटोगे। फरमाया उम्रें छोटी हैं, वक्त गुजर रहा है, हम हर दिन देखते हैं, ये रमजानुल मुबारक ही देख लें इतनी तेजी से गुजर रहा है, हफ्ता जो पहले हफ्ता महसूस होता था अब ऐसे गुजर जाता है जैसे पता ही नहीं चलता, जैसे दिन गुजर गया, महीना इतनी तेजी से गुजर जाता है जैसे हफ्ता गुजरा हो, साल गुजरने का पता नहीं चलता। अभी थोड़ा अरसा पहले हमें लगता है कि 2021 शुरू हुआ था, इतनी तेज रफ्तार वक्त, ये साल ऐसे उंगलियों पर गुजर जाता है, और जवानियां कब उधेड़ उम्री में तब्दील हो जाती हैं, उधेड़ उम्री कब बुढ़ापे में तब्दील हो जाती है हमें पता ही नहीं चलता, और हम जरूरी काम अंजाम नहीं दे रहे, वक्त जाया कर रहे हैं, चाहे अपनी प्रोफेशनल डेवलपमेंट हो, चाहे दीन के काम हो, चाहे अपनी अखलाकी इस्लाह हो, चाहे मखलूक की खिदमत हो, अल्लाह उसके रसूल के दीन के काम हो, मिशन हो, मिशन की खिदमत हो, अपने ऑब्जेक्टिव हो, प्रोजेक्ट्स हो, हम उनको वेस्ट किए जा रहे हैं वक्त। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि काहिली और सुस्ती से फकर और इफलास पैदा होता है। क्या फरमाया कि काहिली और सुस्ती से, लेजीनेस से भूख और इफलास पैदा होता है, ये वो रूहानी फकर नहीं है, भूख और इफलास पैदा होता है, हम फारिग बैठे हैं, लेजी हैं, और हम कोसते रहते हैं अपने हालात को,
अपने वाकयात को कहते हैं अच्छी जॉब नहीं, मुलाजमत नहीं, काम नहीं, अपनी सुस्ती की तरफ ध्यान नहीं जाता कि दिन में 24 घंटे गुजारते हैं, करते क्या हैं, दोस्तों के साथ निकल गए, गपशप की, थोड़ी सी गीबत की, बाहर चले गए, खाना खाया, बातें की, हंसी मजाक किया, देर रात गई, सुबह घरों को वापस आए, फिर नमाजों के लिए आंख ना खुली, फिर दिन में भी थकावट रही, दोपहर को जाके आंख खुली, फिर बाहर निकले, दो चार दोस्तों को फोन किया, फिर मिल बैठने का कोई सबब बनाया, ना कोई काम, ना कोई काज, ना कोई मुलाजमत, ना कोई प्रोडक्टिव काम। और जो लोग जॉब्स करते हैं, जॉब्स पर भी ये वक्त का जया करते हैं। जरा हम खुद जायजा ले लें अपना। हम जॉब्स पे जाते हैं ऑफिस के अंदर, 8 घंटे 9 घंटे स्पेंड करते हैं ऑफिस के अंदर, एक्चुअली अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के जरा सोचे साहब कि हम कितना प्रोडक्टिव काम करते हैं। यानी सरकारी मुलाजमतों को तो बेड़ा ही गर्क है, हम प्राइवेट सेक्टर में भी हालत ये है, हम ऑफिस में जाते हैं 3 4 बार चाय ऑर्डर करेंगे, फिर 2 4 लोगों को बुलाएंगे, उनसे गपशप करेंगे, हाल अहवाल लेंगे, दूसरे दफ्तरों में क्या हो रहा है उसकी खबर लेंगे, थोड़ी सी गिबत करेंगे, थोड़ी सी साजिश करेंगे, फिर 2 4 फाइलें उठाएंगे, काम निकाल देंगे, थोड़ी लेटरबाजी करेंगे, थोड़ी शरारत करेंगे और 2 3 प्रोडक्टिव से काम करेंगे, फिर 4 बार उठ के जाएंगे, 2 बार किसी के दफ्तर में जाएंगे, 2 बार उसको अपने दफ्तर में किसी और को बुलाएंगे, 2 बार उसे चाय पिलाएंगे, फिर किसी के दफ्तर में जाके खुद चाय पियेंगे। ये सारा वक्त हम 8 9 घंटे बर्बाद करते हैं। कभी सोचा है कि ये चलो चाय दफ्तर की है, वक्त तो अपना है, उसे तो जाया कर रहे हैं हम, जिंदगी तो हमारी अपनी है ना, चलो नौकरी किसी की है, जिंदगी तो अपनी है, उस पूरे दिन को हम बर्बाद कर देंगे, हमारी जिंदगी में से ये एक दिन ढल जाएगा, ये वेस्ट हो गया, हमने क्या किया। ये वक्त की अहमियत क्यों हमारी नजरों से ओझल है। बड़ी प्यारी बात, हजरत अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह एक बुजुर्ग गुजरे हैं, आप फरमाते हैं, ये बड़ी प्यारी बात है, गौर से सुनो, अगर किसी का एक दिरहम गिर जाए, यानी पैसे गिर जाए, किसी का नोट गिर जाए, आज जब पाकिस्तान में 1,000 500 1,500 2,000 5,000 का नोट गिर जाए, अगर किसी का दिरहम गिर जाए तो वो कहता है इन्ना लिल्लाह, मेरा दिरहम खो गया, यानी वो अफसोस करता है कि मेरा एक दिरहम खो गया। वो फरमाते हैं अरे नादा, तू रोज अपना कीमती दिन जाया कर देता है, उस पर तो कभी इन्ना लिल्लाह नहीं पड़ा, उसका तुझे तकलीफ नहीं हुई, उसका तुझे एहसास नहीं हुआ कि मेरी जिंदगी का एक कीमती दिन था, अब वो मेरी जिंदगी से कम हो गया है, मैं एक दिन अपनी मौत के और करीब हो गया हूं और मैंने वो वक्त जाया कर दिया, ये दिन कभी लौट के नहीं आएगा। बड़ी प्यारी बात है कि हमसे कुछ पैसा खो जाए, हमारा मोबाइल खो जाए, हमारी कोई पहनने की चीज हमसे गुम हो जाए तो उस पे अफसोस करते हैं, अल्लाह वाले अपने किसी शय का अफसोस नहीं करते थे, अपने दिन के जया का अफसोस करते थे, इसीलिए वो अल्लाह वाले थे, वो कामयाब थे, वो उम्मत का रोल मॉडल्स हैं वो लोग, क्योंकि उनकी सबसे कीमती शय दिन थी। वो कहते थे सब कुछ ले जाओ, हमारा वक्त ना ले जाओ। हमारे पास सबसे सस्ती शय हमारा दिन है, हमारा वक्त है। वो कहते हैं पैसा ना लो, कोई और शय ना लो, हमारा वक्त ले लो। वो जो जिनको राज़े हस्ती मालूम है वो कहते हैं भाई सब कुछ ले लो, वक्त छोड़ दो, वक्त मुझे कुछ प्रोडक्टिव कर ले। हमारी तो फैमिली विजिट्स खत्म नहीं होते, दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को वो इधर आए हम उधर गए, फिर इस पर नाराजगी शिकवे भी रहते हैं, फलाने से मिले फलाने से नहीं मिले, वक्त के कम है, लोग बहुत संभाल के इसे खर्च करते हैं जिन्हें राज हस्ती मालूम है, और हम ऐसे फेंकते हैं इसको। मैंने अर्ज किया दुनिया की सबसे कीमती शय वक्त है और सबसे ज्यादा किल्लत भी इसी शय, और अनफॉर्चुनेटली सबसे ज्यादा वेस्टेज भी इसी रिसोर्स की है।
लोग पानी पे शिकवा करते हैं ना, पानी का ज़िया हो रहा है, ऑयल का ज़िया हो रहा है, दीगर वसाइल का ज़िया है। नाज़रीन मोहतरम, कभी कौमों में ये बात भी होने लग जाए कि वक्त का ज़िया हो रहा है, ये सबसे कीमती रिसोर्स है जिसका ज़िया करते हैं, और ये किसी कैलकुलेशन गिनती में नहीं आता, ये वक्त का ज़िया। नाज़रीन मोहतरम, मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि किसी दाना शख्स का कौल है कि वो शख्स दुनिया से कैसे खुश हो सकता है जिसका दिन इसके महीने को, बड़ी प्यारी बात है, गौर से सुने, जिसका दिन इसके महीने को, जिसका महीना इसके साल को, जिसका साल इसकी उम्र को फना कर रहा है, और वो शख्स भला दुनिया से कैसे जी भर सकता है जिसको इसकी उम्र अजल की तरफ और इसकी जिंदगी मौत की तरफ ले जा रही है। हर किसी का ध्यान उस तरफ मबजूल रहता है। इमाम इब्ने कय्यम ने ज़ादुल मआद में वक्त की अहमियत और वक्त की कीमत पर बड़ी प्यारी गुफ्तगू फरमाई। उसका खुलासा यूं है कि वक्त देखते ही देखते गुजर रहा है, जिसका तदारुक नामुमकिन है, इसे किसी कीमत पर वापस नहीं लाया जा सकता, जो गुजर गया सो गुजर गया। फुर्सत वक्त जाया करने वाला सारी उम्र हाथ मलता रहता है, और इस पर निदामत भी मजीद वक्त के जाया करने के मुतरादिफ होती है। इसलिए जब मौका हाथ से निकल जाता है तो सिवाय हसरत और महरूमी के कुछ हासिल नहीं होता। यह वक्त की अहमियत वो इरशाद फरमा रहे हैं। फिर फरमाते हैं, वक्त की पूरी पूरी कदर करना और उम्र अजीज के एक एक लम्हे से फायदा उठाना, और नाजरीन मोहतरम यही तरीका सलफ सालेहीन का था, औलिया अल्लाह का, आइम्मा का, उराफा का, जिंदगी के एक एक लम्हे से उन्होंने फायदा उठाया है, इसको जाया नहीं किया। इसलिए ये हस्तियां अजीम हैं और उम्मत के लिए रोल मॉडल्स हैं। मैं कुछ अब बुजुर्गों और हस्तियों का तज़करा करता हूं कि उन्होंने किस तरह अपने वक्त से फायदा उठाया, ताकि हम लोग उनकी लाइफ से इस्तेफादा कर सकें। शेख मोहम्मद बिन सलाम अल बेकंदी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि इमाम बुखारी के शुयूख में से, आप बड़े अजीम उल मर्तबत आलिम दीन थे, स्कॉलर थे, आप बहुत मारूफ शख्सियत थे, और आपने बहुत सारी कुतुब तसानीफ फरमाई, और इतना वक्त कीमती जानकर हर वक्त लिखने में मसरूफ रहते। रिवायात में आता है कि एक रोज आपका कलम टूट गया। उस जमाने में इस तरह ये पेन्स की प्रोडक्शंस तो नहीं थी, कंपनियां के हजारों लाखों पेन्स बना रही हैं, रेयर पेन्स होते थे, तो कलम टूट गया। अब दो सूरतें थी कि या अब हालात भी माली उस जमाने में कोई खास अच्छे नहीं होते थे लोगों के, और उलमा में दीन की खिदमत करने वालों में हमेशा से ही एक यानी तंगदर्शी की सूरत रही है, तो अपना वक्त बचाने के लिए एक सूरत ये थी कि अब आराम से बैठ जाते, ना लिखते, और फिर देखते कि कहाँ से सस्ता पेन मिलता है वो ले लो। और एक सूरत ये थी, उस जमाने में एक दिनार बहुत होता था। आपने फरमाया कि मैं इतनी कीमत देता हूं, बस मेरा वक्त बचा लो, फौरी कोई कलम ला दे। आपने वो कीमत एक कलम की अदा की जो बड़ी से बड़ी जायदाद के लिए, क्यों? वक्त की अहमियत थी। हमारे यहां वक्त की अहमियत नहीं है। हम लोग बड़ा क्या करते हैं, इंटरेस्टिंग काम, कई लोग इससे महजूज होंगे, हम बाजारों में चले जाते हैं, एक चीज लेनी है, ठीक है, आक सलाम की सुन्नत मुबारक, आप तीन जगह से रेट लें, उसके बाद एक जगह से सौदा करें। हम सारा दिन बाजार में घूमते, खवातीन के यहां भी ये रुझान पाया जाता है, क्योंकि वक्त हमारे पास सबसे सस्ता रिसोर्स है। वक्त ही वही कम वक्त है जिसकी कीमत नहीं। सारा दिन हम 100 रुपए की चीज है उसको 95 का लेने के लिए हम दिन के 4 घंटे जाया करते,
उसकी अहमियत पे तवज्जो नहीं देंगे कि मैंने ये जो 4 घंटे जाया किए इसकी कितनी कीमत थी उन 5 रुपए की। यानी टेक्निकली आपने अपने 4 घंटे की कीमत 1 रुपए फी घंटा लगाया। अपनी खुद कीमत मुकरर करते हैं कि हमारे 1 घंटे की कीमत 1 रुपए है, फिर शिकवा किसी से क्या, क्योंकि हमने अपने घंटे की रेट खुद लगाया है, क्योंकि हमने वो वक्त बर्बाद किया है। इसलिए बुजुर्गाने दीन के हाँ बाजार सबसे नापसंदीदा जगह हुआ करती थी, वो जाते ही नहीं थे, वक्त जाया होता है। कोई चीज लेनी है सीधा शॉप पे गए, जहां मालूम कर लिया सस्ता कहां से मिलती है शायद, वहां से चीज लेकर वापस आ गए, और फिर जिन चीजों को कीमती जाना उन्हीं पे वक्त सर्फ किया। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह, बड़ा अजीम उल मर्तबत नाम है, आपकी छोटी बड़ी किताबों का अदद अगर शुमार किया जाए तो 100 से जायद होगा। सिर्फ आपकी तफसीर कबीर जो है वो 30 जिल्दों पर है एक किताब, और फिर 100 से जायद कुतब है, आप उनके काम का अंदाजा लगा लें। जरा देखिए कि ये लोग वक्त की कीमत क्या जानते थे, और हम लोग क्या करते हैं वक्त रोज। मैंने अर्ज किया ना कि किस तरह दफ्तरों से बाहर जाया करते हैं वक्त। हम फरमाते हैं कि खाने पीने में जो वक्त मेरा लग जाता है ना, मैं उस पर हमेशा अफसोस करता हूं। यानी कि मैं अपने काम से, इल्मी काम से, तहकीकी तालीमी लिखने के काम से फुर्सत निकाल के जो जरूरी इंसान को जिंदा रखने के लिए खाना खाना है, उसके लिए जो वक्त निकालता हूं ना, वो भी मैं क्यों निकालता हूं, इस पर मुझे अफसोस रहता। इसलिए ये इमाम फखरुद्दीन राजी थे। नाज़रीन मोहतरम, इमाम मोहम्मद बिन इदरीस शाफी, इमाम शाफी जिनको कहते हैं, 54 साल, सिर्फ 54 ईयर्स आपकी उम्र मुबारक की मिसाल हो गया। इतना काम और इतना नाम आपने पैदा फरमा दिया इमाम शाफी ने कि आप फिक के अंदर पूरी एक फिक के इमाम बन गए, इस्तेदलाल में, इज्तिहाद में, हदीस के अंदर। इतना काम और नाम आपने बनाया कि आपका कोई मिसल नहीं रहा। यहाँ तक कि इमाम अहमद बिन हम्बल ने फरमाया कि अपने दौर के मुजद्दिद थे आप इमाम शाफी, और पूरी दुनिया को एक खैर और फैज आम फरमाया। आपके बारे में अकवाल है कि अपने वक्त की इतनी कीमत जाननी कि हर रात एक कुरान मजीद पूरी जिंदगी खत्म करते थे, और दिन में उसके अलावा दिल इल्म तदरीस करनी, लोगों को पढ़ाना, असातिज़ा को, उलमा को खिताब करना, फिक की तालीम देनी, दीगर अमूर के ऊपर अपनी किताबें लिखनी, बाकी जरिया मुआश घर बार मामलात भी करने, सोशल लाइफ भी थी आपकी, हर चीज के साथ फिर भी हर रात एक कुरान खत्म करना, और जब रमजान आना तो दिन में भी एक कुरान खत्म करना और रात में भी, एक रमजान में 60 कुरान-ए-मजीद खत्म करना। ये उन सारी मसरूफियात के साथ और आपकी कुतुब के अंबार के साथ। और कुछ करते थे या नहीं करते थे, एक बात तो इससे वाजे है कि वक्त जाया नहीं करते। यानी दोस्ती में गपशप के लिए वक्त नहीं निकलते होंगे। ये आपके मुकामात और मर्तबे थे। इसी तरह इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह, 55 साल उम्र है, उम्रें भी ज्यादा नहीं है, लेकिन आप देखें कि कितने अंबार आपने कमोबेश 700-750 किताबें 55 साल की उम्र में लिख ली। और 55 साल में तो आपने कोई पहले साल से तो लिखना नहीं शुरू कर दिया होगा, लिखने की प्रोडक्टिव 30-35 साल की उम्र होगी, लेकिन 750 कुतुब लिख ली। इल्म का वो जखीरा कि सारे उलमा कहते हैं कि आप इल्म का वो समुंदर है जिसका कोई सानी नहीं। यहां तक कि आपके असातिज़ा और मशाइख में से अब्दुल मलिक बिन अब्दुल्ला अल जवेनी, इमाम जवेनी जिनको कहते हैं, बड़े आलिम दीन हैं, तो आपके शागिर्द हैं इमाम गजाली। उस्ताद अपने शागिर्द के लिए कहता है गजाली उलूम का गहरा समंदर है। इस बात से मुझे एक और बात बड़ी प्यारी याद आती है कि उस्ताद अपने शागिर्द को जब समंदर कहे, हजूर कुदवतुल औलिया हजूर पीर सैदना ताहिर अलाउद्दीन अल कादरी अल गिलानी, जो हजूर शेखुल इस्लाम के उस्ताद और शेख है, आपके पास उलमा का एक वफद पहुंच गया जो सिद्ध रखता था, तो लगे
आप फरमाए, आप शेखुल इस्लाम के इल्म के बारे में क्या जानते हैं या क्या कहते हैं? आपने फरमाया कि दुनिया का सबसे बड़ा समुंदर बहिरा कौन सा है? उन्होंने कहा बहिरा अरब है। फरमाया उससे भी ज्यादा इल्म है शेखुल इस्लाम के। तो उस्ताद जब शागिर्द के लिए कहे, यही बात इमाम गजाली के उस्ताद ने कहा कि सबसे बड़ा गहरा समुंदर इमाम गजाली, यही बात हजूर कुदवतुल औलिया अपने मुरीद और शागिर्द के लिए फरमा रहे हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा समुंदर जो होगा उससे भी ज्यादा इल्म शेखुल इस्लाम के पास है। तो इमाम गजाली ने, आप किताबों का आदत देखें, इल्मी फिक्री कामों का रुझान देखें, दुनिया दंग रह जाती। इसी तरह अल्लामा इब्न जौजी बहुत बड़ा नाम है, इल्मी नाम है। आपके बारे में इमाम जाहबी ने अपनी किताब में दर्ज फरमाया है कि आपने इतनी किताबें तसनीफ फरमाई, इतनी किताबें तसनीफ फरमाई कि हर रोज कमोबेश जो एक रजिस्टर होता है ना, पूरी कॉपी, उस जमाने में ये कंप्यूटर टाइपिंग तो नहीं थी, फरमाते हैं आप हर रोज कमोबेश बाकी तमाम अमूर, इल्म तदरीस, इल्म जामिया, मामलात, उसाज़ा, सोशल लाइफ, तबलीग, दौराजात, खिताबात, बिजनेस, माश, इस सब चीज के साथ अपनी पर्सनल लाइफ, फैमिली लाइफ, औलाद, उस सब के साथ कमोबेश हर रोज वो जो बड़े चार रजिस्टर्स होते हैं वो फरमाया हर रोज वो लिख, पूरे चार रजिस्टर्स आपके कलम से भरे जाते थे इल्म से। फिर इब्ने खलकान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब आपका विसाल हुआ तो आपकी उम्र मुबारक के कुल अयाम का और आपके हाथ से लिखी गई किताबों और रजिस्टर्स का अंदाजा लगाया गया इब्ने जौजी के, तो टोटल लाइफ में अदद ये बनता था कि अगर आपने हर रोज अपने कलम से 9 रजिस्टर लिखे हों तो फिर पूरे होते थे। तो कहां वक्त जाया किया होगा जिंदगी में, उसके साथ बाकी सारी जिम्मेदारियां भी अदा की, मुआश भी कमाया है, बच्चों को पाला भी है, अपने तालीम, शागिर्द, दौरा जात, खिताबात, दर्स, तदरीस, हिदायत का काम, सियासी जिंदगी भी, इनकलाबी स्ट्रगल्स भी आपकी, सब कुछ है लाइफ में। अब जरा गौर करें शेखुल इस्लाम की जिंदगी को इन सारे इरशादात की रोशनी में। 600 से जायद कुतब आपकी छप चुकी हैं, तो जरा गौर करें कि आपकी जिंदगी में भी, यही कहते हैं स्कॉलर्स कि आपकी जिंदगी के कुल अयाम और उन कुतब का अंदाजा लगा दिया जाए तो एक दिन में ना जाने कितनी किताबें आपकी बन गई। और आप उनकी जिंदगी में देखें, मसरूफ है बचपन से, एक लगन है, एक काम है, एक मिशन है, एक फोकस है, बस उस पर काम करते जा रहे हैं। पिछले दिनों आपने सुना, आप फरमा रहे थे कि मैं हर रोज इल्म ऐसे और मुताला ऐसे करता हूं जैसे नया तालिब इल्म उस फील्ड का, और कोई दिन ऐसा नहीं। आप लोगों की नजर से गुजरा होगा एक तस्वीर भी शेखुल इस्लाम की, अलील थे, स्टिचेस हुए हुए थे, ड्रिप के साथ फिर किताबों के लिखना शुरू कर दिया बैठे हुए। ये उन लोगों का तरीका है जो वक्त की कीमत जानते हैं। हमारे यहां सबसे सस्ती शय हमारा वक्त है नाज़रीन मोहतरम। और फिर अपने इल्म से इतना लगाव था कि इमाम जौजी, हदीस का आपने बहुत काम फरमाया, तो जो सिक्के थे कलम के, आपका जब विसाल हुआ तो इतना लिखा था कि वो उन छोटे से जो कलम के पेंसिल के सिक्के होते हैं उसका भी ढेर लगा हुआ था, जो आपने इस्तेमाल फरमाए थे वो जाया नहीं किए थे। और आपने वसीयत क्या फरमाई कि जिस पानी से मेरा गुस्ल देना तो उस पानी में ये सिक्के भी उबाल देना, क्योंकि इन सिक्कों से मैंने हुजूर की हदीस का काम किया, फिर मेरा गुस्ल देना, तो आपकी वसीयत के मुताबिक किया गया। नाजरीन मोहतरम, मैं इख्तिताम की तरफ आ रहा हूं कि ये हमने अहमियत को समझ लिया वक्त की, कि क्या परेशानी में मुब्तला ये हमारी, ये वक्त का जाया करना हमें करता है। अब वो कौन से ऐसे काम हैं कि जिनके जरिए, जिनसे हमारा वक्त, मैंने मुख्तलिफ जगहों पर दोबारा गैर जरूरी गप शप की नशस्तें,
हमारा वक्त जाया करती हैं, गैर जरूरी अफकार सोचें हमारा वक्त जाया करती हैं, बैक बाइटिंग जिसे गीबत कहते हैं हमारा वक्त जाया करता है, गैर जरूरी छोटे छोटे काम हमारा वक्त जाया करते हैं। यानी हम जरूरी कामों को पसे पुश्त डाल के गैर जरूरी छोटे कामों में मसरूफ कर लेते हैं अपने आप को, हमारा वक्त जाया करते हैं। ये बेजा सोशलाइजिंग, सर्कस, घूमना फिरना दोस्त अहबाब के साथ दिन दिन भर, ये वक्त का ज़िया है। मुंतशिरुल ख्याल रहना, फोकस ऑफ माइंड अपनी जगह पर ना होना, और फिर बगैर मंसूबे के काम अंजाम देना जो कि बार बार फिर करने पड़े, वक्त जाया करता है। शुरू से ही इंसान फोकस माइंड के साथ, प्लानिंग के साथ सही काम अंजाम दे जिसको रिपीट ना करना पड़े, हमारा वक्त जाया करता है। फिर लोगों की तरक्की के बारे में बैठ के सोचते रहना, लोगों को कोई बेनिफिट हुआ है, किसी को कोई फायदा हुआ है, किसी को कोई खैर मिली है, किसी को कोई मुकाम मिला है, मर्तबा मिला है, ओहदा मिला है, उसके बारे सोच के वक्त जाया कर, ये हमारा वक्त जाया करता है। इससे आपको क्या हासिल, अपनी जिंदगी में क्या करेगा इंसान। फिर जिन शोबा जात से ताल्लुक नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, उनके ऊपर बैठ के कमेंट्री करना, जैसे पाकिस्तान के अंदर हमारे यहाँ एक फरागत का सबसे बड़ा शुगल सियासत की डिस्कशन है। सारा दिन बैठ के हमें हर MNA का नाम भी पता होगा, हर हमें RMPA का नाम भी पता होगा, TV के हर सियासी एंकर का नाम भी हमें पता होगा, किस किस MNA के साथ क्या वाकया हुआ वो भी हमें पता होगा, यानी हर चीज हमें पता होगी, उनके घरों में क्या चल रहा है उसकी भी खबर रखी होगी कुछ लोग। तो ये हम क्या कर रहे हैं, ये वक्त का ज़िया है। हम अपनी जिंदगी में क्या करते हैं, इतनी फुर्सत निकल ही कैसे आती है कि इंसान उसके, हाँ आप अगर उस सब स्पेसिफिक एरिया से रेलिवेंस है आपका, आपको कहीं बात करनी है, आपको खबर जाननी है, उसके बारे में किसी ने आपसे पूछना है, आपका रेलिवेंस है, आप एक खास डिपार्टमेंट को देखते हैं, तो फिर जायज है। अगर वो एरिया आपका कंसर्न ही नहीं है, उसके ऊपर वक्त जाया करना, इससे अपना वक्त हम जाया करते हैं। फिर कब शक बैनुल अक्वामी अमूर गैर जरूरी, हाँ स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स आप खेलते हैं वो आपको फिजिकल एनर्जी देती है, वो दुरुस्त है, लेकिन कई बार हम बैठ के चार चार घंटे के लिए मैच सिर्फ देखते हैं, उसके अंदर खुद पार्टिसिपेट भी नहीं कर रहे और बैठ के खून जलाते हैं, पूरी कौम लगी होती है, मेरे नजदीक वो वक्त का ज़िया है। हाँ आप खुद खेल रहे हैं, वो स्पोर्ट्स है, वो एनर्जी है, आप लगा आप उसमें इन्वॉल्व है ना, आप अपना फायदा कर रहे हैं। अब टीवी पे बैठ के कई घंटों के लिए मैच देखते हैं, उसमें अपना फायदा कुछ नहीं हो रहा, अपना खून जला रहे हैं, यानी वहां टीवी के बाहर बैठ के लोगों को टिप्स दे रहे होते हैं कि बैट्समैन ये करे, अब ना उसको आवाज जा रही है लेकिन हम बोल रहे होते हैं और अपना खून भी जला रहे, और कुछ लोग इतने जज्बाती हैं वो टीवी भी तोड़ देते हैं, यानी अपना नुकसान भी कर लिया, ये भी वक्त का ज़िया है। इसको तमाशा ही कहते हैं ना, मेले होते थे, मेलों में कुछ पार्टिसिपेट करते हैं बाकी तमाशा ही होते हैं, तो ये टीवी के मैचेस का भी यही हाल है, ये तमाशा ही होता, बाकी भी सब यही कुछ है, सारा दिन बैठकर, चाहे सियासत हो या बाकी अमूर, या आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर आप तमाशाई हैं। अब तमाशाई में आप खुद सोच लें कि कुछ अपनी लाइफ के बारे में प्रैक्टिकल करना है या सिर्फ सारी जिंदगी दूसरों की जिंदगी देखकर माजूज होना है, ये फैसला हमारे हाथ में। दो ही सूरतें हो सकती है ना, कि या मेहनत करके इस काबिल बन जाए कि लोग आपकी जिंदगी देखें, या अपनी जिंदगी को इतना जाया कर लें कि आपकी जिंदगी कभी किसी की जिक्र में ना आए और आप हमेशा दूसरों की जिंदगी देखते रहें खबरों की सुर्खियों में। इसका जब हम बकाया करते हैं, और जो लोग वक्त जाया नहीं करते
आज हम जैसे उनकी जिंदगियों का जिक्र कर रहे हैं, वो अल्लाह पाक उन्हें इस काबिल बना देता है कि वो जिंदगियों का वक्त, जिंदगियों को इस तरह इस्तेमाल करते हैं कि रहती दुनिया तक याद रहती है। अब आखिर में मैं कुछ टिप्स अर्ज करता हूं, जरूरी नहीं है कि ये सारी टिप्स पर मैं खुद भी अमल कर पाता हूं, लेकिन बयान कर रहा हूं और साथ साथ अल्लाह के हुजूर ये दुआ भी कर रहा हूं कि अल्लाह पाक इन सारी बातों पर जो करने लगा हूं, इन पर मुझे खुद भी कायम फरमाए ताकि मैं खुद भी अमल पैरा हो सकूं। पहली चीज जो जिंदगी में हम सब के लिए जरूरी है, अगर कोई मेडिकल इशू नहीं है, यानी किसी को कोई नींद का मसला नहीं है, दवाइयों के साथ उसका सिलसिला वाबस्ता नहीं है, तो कोशिश करें अर्ली मॉर्निंग राइजिंग की प्रैक्टिस, कि सुबह सवेरे उठे, अगर वक्त आराम से मुयस्सर आ जाता है वॉक का तो वो हो सके। मैं नहीं इस पर अमल कर पाता, जबकि ये नहायत ही मुफीद प्रैक्टिस है, इस पर अमल होना चाहिए और मैं हमेशा अपने आप को भी इस तरफ तवज्जो मबजूल करवाता हूं, लेकिन अगर कोई कर सके तो बहुत शानदार है। जिनकी जिंदगियों में मैंने ये अमल देखा है वो बहुत सेहतमंद जिंदगी गुजारते, अल्लाह पाक मुझे भी इस पर कायम फरमाए। लेकिन अगर ये प्रैक्टिस हो तो बहुत शानदार, और अर्ली राइजिंग सुबह उठकर अपने मामूलात को, जॉब्स को, उसको सिलसिले को शुरू करना, तो पहला तो ये है। दूसरा अहम नुक्ता, थोड़े वक्त में ज्यादा काम करना, ये की है। ये कैसे मुमकिन होता है? ये अपने वक्त की वाइज मैनेजमेंट से मुकर्रर होगा मुमकिन। अगर आप अपने वक्त की सही मैनेजमेंट कर पाएंगे तो ये मुमकिन हो सकेगा। अब वो कैसे होगी? नाज़रीन मोहतरम जरा गौर कीजिए, ताईदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका हो या इन पुराने बुजुर्गों का जिनका हम तज़किरा कर रहे हैं, ना उस जमाने में आईपैड्स थे, ना आईफोन्स थे, ना गूगल कैलेंडर्स थे, ना ऑर्गेनाइजर्स थे, ना इनको सेक्रेटरीज की सहूलतें मुयस्सर थी, उसके बावजूद भी इतनी परफेक्ट मैनेजमेंट थी इनकी। हुजूर की सीरत तय्यबा देख लें आप, जो कमिटमेंट्स हैं अपने टाइम पे पूरी हो रही हैं, और मसरूफियात का आलम आप देखें, पूरी उम्मत की जिम्मेदारी है, उम्मत का दर्द है, उम्मत की इसलाह है, मामलात हैं, फिर घर बार है, मसनैन के रिमैन को भी टाइम निकल आना है, उनके साथ भी आपने खेलना है, अपने शानों पे आपने सवार करना है, दीन के मामलात भी सारे पूरे अंजाम देने हैं, गजवात भी लड़ लेने हैं, स्टेट के अमूर भी आपके अंजाम पाने हैं, हर चीज अपनी जगह पे फिट है। और उस जमाने में कोई ऑर्गेनाइजर सेक्रेटरीज नहीं है। इन बुजुर्गान ने दीन की जिंदगी को भी देखे, तो वाइज मैनेजमेंट अपने कामों की करना ये बड़ा जरूरी है। उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? टू डू लिस्ट हफ्तेवार की, हमेशा जिसे हम डायरी कहते हैं, डायरी बनाना। अमूमन ट्रेडिशनली हम डायरीज रख लेते हैं लेकिन उस डायरीज का ऐसा फायदा नहीं उठाते। तो टू डू लिस्ट पूरे हफ्ते की बनाना, और फिर सबसे पहले जरूरी कामों को लिस्ट डाउन करना, ये बहुत अहम है। हम तमाम कामों को एक नजर से नहीं देख सकते, जरूरी काम जिसके बगैर आप समझें कि ये हफ्ता मेरा वेस्ट है, उनको लिस्ट डाउन करना, और कैलेंडर में जितने अहम अमूर हैं उनको अंजाम देना। अब मोबाइल पर आप अलार्म सेट कर सकते हैं, अपने ऑफिस के अंदर आप लिस्ट हर हफ्ते की चस्पा कर सकते हैं, सामने कंप्यूटर में आप वेजा कर सकते हैं ताकि हर वक्त वो चीज नजर के सामने रहे, और फिर उनमें गैप्स भी रखना अपॉइंटमेंट्स में अनसीन चीजों के लिए, कि अचानक ऐसी कोई इमरजेंसीज आ जाती हैं तो उनके लिए स्पेस भी रखना, और बाद हजार वक्त बचे तो गैर जरूरी कामों को या जो छोटी इंपॉर्टेंस के काम है उनको भी फिट इन कर दे। तो एक हफ्ते की पूरी लिस्ट बनाकर उसके मुताबिक चलना, उससे आपकी एक थोड़ा टाइम मैनेजमेंट होगा, और जरूरी कामों को पता होना चाहिए कि मैं बाकी सब काम कुर्बान कर सकता हूं, ये जरूरी काम नहीं कर सकता।
उस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं होना और उस पर कायम रहना अपनी हर सूरत में कि मैंने ये काम अंजाम देना ही देना है। अगला एक और अहम नुक्ता, इस पर कई लोग इस पे हैरान भी होंगे कि ये क्या बात कह दी, लेकिन आप जब इस पर गौर करेंगे तो आपको बात समझ आ जाएगी। कुछ लोग परफेक्शनिस्ट होते हैं, अगर अपनी टाइम मैनेजमेंट बेहतर करना चाहते हैं तो परफेक्शनिज्म से एक दर्जा नीचे आ जाए। टू मच परफेक्शनिज्म वक्त जाया करती है, जिंदगी खत्म नहीं हो रही, चीजें इंप्रूव की जा सकती हैं, चीजें साथ साथ भी इंप्रूव की जा सकती हैं, लेकिन वक्त पर उसकी अंजामदेही कर देना इतनी के काबिले कबूल हो तो वक्त को बेहतर अंदाज में मैनेज कर पाएंगे। आप एक वक्त को परफेक्शन के साथ एक काम को अंजाम देने में आप अगर 10 काम कुर्बान कर दें, जी मैं एक काम सलीके से कर रहा हूं, ये वक्त का बहुत बड़ा ज़िया है। मिसाल के तौर पे ऑफिसेज हैं, जॉब्स हैं, आपको 10 असाइनमेंट्स दी गई हैं, आप उन 9 को नजरअंदाज करते हैं और सिर्फ एक असाइनमेंट पे अपना सारा वक्त सर्व करते हैं क्योंकि आप परफेक्शनिस्ट हैं, तो आपको रूए जमीन पे कोई शख्स समझदार नहीं कहेगा। आपका काम है कि 10 के 10 काम अपने टाइम पर अंजाम दे देना, भले उनकी क्वालिटी इतनी हो के काबिले कबूल हो जाए या उससे बेहतर हो, रिजेक्ट होने के काबिल ना हो, और ग्रेजुअली फिर मुख्तलिफ वक्त में आप उसको इंप्रूव करते रहे, लेकिन टाइम पे काम को कर देना जरूरी है। यही बहुत सारे हमारे मुसन्निफीन की पोजीशन भी होती, कई बार जिंदगी में बहुत थोड़ा प्रोड्यूस करते हैं क्योंकि तबीयत में परफेक्शनिज्म होती है, एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं होता, एक चीज छप गई है तो हमेशा वो इंप्रूव हो सकती है, ना उसमें कोई शर्म है ना कोई मजायका है, इट्स योर वर्क, यू कैन ऑलवेज इंप्रूव इट इवन आफ्टर रिसीविंग द फीडबैक फ्रॉम पीपल, नो बिग डील इन इट। लेकिन वो सारी जिंदगी कई बार लोग एक ही काम एक ही किताब पे 20 साल लगा देते हैं, 10 साल लगा देते हैं, तो 2 काम वजूद में आते हैं। तो टाइम मैनेजमेंट यहां पर जरूरत रखती है। फिर एक और अहम नुक्ता टाइम मैनेजमेंट के तनाजुर में, लर्न टू डेलीगेट योर पावर्स। ये बहुत अहम है जो हमारे यहां लैक करता है मसला, हमें पावर डेलीगेट करना नहीं आती, हमें लोगों से काम लेना नहीं आता। हम कई बार खुद बहुत अच्छी लेबर हैं, हम काम कर लेते हैं खुद अपने हाथ से, हम अच्छे वर्कर होते हैं, लेकिन हमें काम लेना नहीं आता। ये भी टाइम मैनेजमेंट में ये अमल बहुत मुआविन और मददगार है। आप वो अहम काम अपने पास रखें जो आप समझते हैं निहायत जरूरी है और वो आपके सिवा कोई नहीं कर सकता, और ऐसे बहुत से गैर जरूरी छोटे काम हैं जो आप अपने सबऑर्डिनेट्स को डेडिकेट कर सकते हैं और वो भी उसे कर सकते हैं, तो आप वो डेडिकेट करें, डेलीगेट करें, ताकि हर काम अपने हाथ से अंजाम देने जाएंगे तो फिर वक्त का दामन तंग हो जाएगा। ये ऐसे ही है ना कि आप महफिल में कहें कि तिलावत भी मैं खुद करूंगा, मैं नात भी खुद पढ़ूंगा, मैं खिताब भी खुद करूंगा, और मैं कंपेयर भी, ये मैं स्टेज सेक्रेटरी भी खुद ही बनूंगा। तो यही डिपार्टमेंट में अगर ये सारे काम आप खुद करेंगे तो आपकी मिसाल ऐसे ही है जैसे मैंने मिसाल दी। अगर आपके साथ सबऑर्डिनेट्स हैं तो फिर आप डिवीजन ऑफ वर्क करें, उन्हें भी काम सिखाएं, फिर ही आप एक अच्छे टीम लीडर हैं ना, कि आप टाइम का इस्तेमाल भी सही जानते हैं, लोगों से काम लेना भी सही जानते हैं, और आप टाइम को मैनेज इस तरह करते हैं कि हर चीज अपने वक्त पे अंजाम पा जाए। इस शिकवे से क्या हासिल, एंड ऑफ द डे आपके रिकॉर्ड पर लिखा होगा कि ये काम आपने अंजाम नहीं दिए। तो टाइम मैनेजमेंट में डेलीगेशन ऑफ पावर बहुत मैटर करती है। अगली एक और बड़ी खास बात, इसके बारे में भी आवाम अक्सर कंफ्यूज रहती है, एक लफ्ज अमूमन हम सुनते हैं मल्टीटास्किंग, और इसकी बड़ी अहमियत बयान की जाती है।
और हम उस पर बड़ा फख्र करते हैं, हम कहते हैं जो शख्स मल्टीटास्किंग करता है उससे पूछते हैं भैया आप कैसे करते हैं मल्टीटास्किंग। मैं आज करना चाहता हूं कि बराए मेहरबानी मल्टीटास्किंग मत किया करें, इससे भी टाइम मैनेजमेंट इंप्रूव करेगी। मल्टीटास्किंग दर हकीकत आपके जहन को मुंतशर करती है और क्वालिटी प्रोड्यूस नहीं होती। इसका यह मतलब नहीं है कि आप पूरे एक साल के लिए सिर्फ एक काम करें। मल्टीटास्किंग ना करने से मुराद ये है कि जिस वक्त जो काम अंजाम दे रहे हैं उस वक्त फिर दूसरा ख्याल ना लाए। यही इस्लाम का और तसव्वुफ का तसव्वुर भी है कि जब अल्लाह के हुजूर नमाज में हाजिर हैं तो फिर दुनिया को बाहर रख दें, जब मीटिंग कर रहे हैं तो फिर बाकी चार मसले और भी चल रहे हैं, अगर अब जिस मसले को डील करने बैठे हैं अपने दिमाग को बाकी मसलों से खाली कर दें, फिर उसी मसले को एड्रेस करें, जब वो हो जाए हल फिर अगले पे मूव ऑन करें। ये मल्टीटास्किंग नहीं है कि आप एक नशिस्त पे बैठे हुए हैं और चार इश्यूज को यक वक्त डील कर रहे हैं। आप किसी को भी, आप जिन नहीं है, आप किसी को भी बेहतर अंदाज में एड्रेस नहीं कर पाएंगे, उसका हक अदा नहीं होगा। हो सकता है दो चार बार तुक्का लग जाए लेकिन इन लॉन्गर रन आपकी परफॉर्मेंस मुतासिर होगी। तो हर इंसान को मल्टीटास्किंग करनी पड़ती है लेकिन वो मल्टीटास्किंग एट ए टाइम नहीं होती, लाइफ टाइम में होती है कि आप एक जमाने में जी रहे हैं आप कई काम अंजाम देते हैं। यानी जनरल मीनिंग में मल्टीटास्किंग आप करते हैं लेकिन उस स्पेसिफिक टाइम में वन मैटर एट ए टाइम, वन इशू एट ए टाइम, दैट्स इट। अपने जहन को फिर ख्याल से खाली फोकस करें, खाली कर लें। यहां तक कि आप लिखने भी बैठे हैं, कुछ किताब भी लिखें, अगर आप लिखे एक मौजू पे किताब नहीं, दिमाग में चार टॉपिक और हैं कि मैं इस पे भी लिखना चाहता हूं, इस पे भी लिखना चाहता हूं, आप उसमें भी काम नहीं खत्म कर पाएंगे। वन टॉपिक वन इशू एट ए टाइम। इंसान कई बार जेन में होता है कि मैं इतने तखयलात में होता है कि मैं ये सब करना चाहता हूं, लीव द रेस्ट, एक इशू उसको अंजाम दे, फिर दूसरे का वक्त आ जाएगा जिंदगी में खुद ब खुद। तो मल्टीटास्किंग मूवमेंट्स के अंदर करना है, अंदर करना चाहिए, उससे भी टाइमिंग टू द पॉइंट मीटिंग्स हमेशा करें। ये भी आपके वक्त की ज़िया की सबसे बड़ी वजह है। लंबी लंबी मीटिंग्स हैं घंटों पर मुहित और उसके बाद नतीजा बीच में से चार सत्रों का होता है, चार सत्रों का होता है, तो पूरा वक्त जाया इंसान का होता है। टू द पॉइंट मीटिंग्स हों, जो काम आप करने बैठे हैं उसको अंजाम दें, फोकस्ड रहें, एड्रेस करें राइट अवे। क्यों वक्त लगता है? जिस एजेंडे के लिए बैठे हैं पहले गपशप इतना वक्त ले जाती है, खैरियत बहुत सारा वक्त ले जाती है। जो प्रोडक्टिव काम की जो असल बात है वो आती है एंड पे, वक्त जाया होता है। जिस एजेंडे के लिए बैठे 15-20 मिनट आधे घंटे के अंदर खत्म करें, आगे बढ़े। एक दिन में आप कई काम अंजाम दे पाएंगे, और अगर एक काम के लिए 10 घंटे की मीटिंग करेंगे तो एक दिन में एक काम होगा। ये हमारे हाथ में है कि हम चीजों को कैसे डिजाइन करना चाहते हैं। ये काम है, ये मैनेजमेंट के लिए अशद जरूरी चीज है जिसको हमेशा अपने सामने में रखना चाहिए। तो नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह सेहतमंदी है, गैर जरूरी आउटिंग से अवॉइड करें। कुछ लोग समझते हैं कि हॉलीडेज लेना नुकसानदेह और वक्त का ज़िया है। नहीं, हॉलीडेज लेना अच्छी बात है। जब काम करना है तो फुल टाइम काम करें, ब्रेक लेनी है तो प्रॉपर ब्रेक लें कि जो आपकी थकावट उतारे। मिक्स्ड मॉडल ब्रेक कोई ब्रेक नहीं है क्योंकि आपको वो फ्रेश नहीं होने देगी,
हमारी बहनें हैं कई बार मल्टीटास्किंग के हवाले से, मैं उसको घर पे है जैसे चूल्हे पे खाना भी रखा हुआ है, बच्चा रो भी रहा है, एक बच्चा होमवर्क की हेल्प के लिए भी बुला रहा है, साथ फोन भी बज रहा है। अब या तो चूल्हे पे खाना जलेगा, या बच्चा निगलेक्ट होगा, या किसी का होमवर्क खराब होगा, उसने उर्दू का होमवर्क करना है इंग्लिश का करवा देंगे, या आप टेलीफोन सुनेंगे। अब चार अलग चीजें हैं ना एट ए टाइम आपके सर पे, मैं मल्टीटास्किंग को समझा रहा। तो कोई बात नहीं है, फोन पर जो शख्स है वो वेट कर सकता है, वो कोई ऐसी कयामत नहीं आ रही है। आप फोन बंद कर दें, अगर उसकी रिंग बार बार आपको स्ट्रेस दे रही है, आप बंद कर दें थोड़ी देर के, आप आधे घंटे एक घंटे के बाद उठा लें, कोई कयामत नहीं बड़ी आ जाएगी। आपकी फोन कॉल से वैसे मसला हल नहीं हो जाना अगर कहीं इमरजेंसी है तो। कुकिंग है तो कुकिंग का एक स्पेसिफिक टाइम है, बच्चों का होमवर्क है तो उसको एक स्पेसिफिक टाइम आपने, बाकी अपने फराग के गैर जरूरी कामों में टेलीफोन कॉल्स है। तो ये मल्टीटास्किंग की मैनेजमेंट है, वन वर्क एट ए टाइम, फिर उसका बेनिफिट है। और इसी तरह मैंने अर्ज किया कि जो रोजमर्रा के अमूर हैं आपकी अंजामदेही के लिए, उनके अंदर अपनी टाइम को सेट करें, मैंने इतना वक्त इस काम को देना है, दैट्स इट। बाहर ये जो यूनिवर्सिटीज के अंदर तालिबे इल्म स्टडी करते हैं, पाकिस्तान में ये रुझान कम है, लेकिन दीगर ममालिक के अंदर मुझे इत्तेफाक और मौका मिला जहाँ से पढ़ने का, जिन यूनिवर्सिटीज़ में, कैनेडा में, फ्रांस में, ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पर इन मुल्कों के अंदर एक कोर्स है ना, एक सब्जेक्ट है, हम तो लेक्चर्स के आवर्स तो गिन लेते हैं, लेकिन एक्चुअली वहाँ पर स्टूडेंट्स जो हैं टोटल गिनते थे कि मैंने इस कोर्स को 20 घंटे दिए, या मैं इस कोर्स को 25 घंटे दूंगा अपनी ज़िंदगी के, या मैं 30 घंटे एक्चुअली लेक्चर्स के नहीं, टोटल काम करने के प्रोडक्टिव आवर्स, या ये मैं असाइनमेंट करूंगा तो ये दैट्स इट, मैंने असाइनमेंट को 3 घंटे देने हैं, मैंने अपनी जिंदगी पूरी नहीं लगानी इस काम पे, फिर मैंने और काम भी करने, लेकिन जो घंटे देने हैं वो मैंने क्वालिटी देने, उनमें और काम नहीं कुछ करना। उससे आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करेगी, टाइम मैनेजमेंट इंप्रूव करेगी। और मैं ब्रेक के लिए कह रहा था, हॉलीडे ब्रेक, अभी लेटेस्ट तहकीक है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की, जो रिसर्चर्स हैं वो लिखते हैं कि जो लोग ब्रेक्स नहीं लेते या हॉलीडे नहीं करते या माइंड को फ्रेश करने के लिए ब्रेक्स नहीं लेते, उनकी प्रोडक्टिविटी मुतासिर हो जाती है और वो अमूमन ज्यादा तरक्की नहीं करते। उसके बरक्स प्रोफेशंस के अंदर वो लोग ज्यादा तरक्की करते हैं जो यानी काम करते हैं और खास ब्रैकेट्स में प्रॉपर यानी फिर पूरे जहन को खाली करके ब्रेक्स लेते हैं, बीमारियां भी कम सताती हैं, जहनी तौर पे फ्रेश भी होते हैं, और वो ब्रेक बेसिकली फिर तफक्कुर के लिए यूज होती है, मुहासबे के लिए यूज होती है कि इंसान जो पिछले 10 माह या 11 माह में कर चुका है उस पर जरा बैठ के एक मुहासबा और अकाउंटेबिलिटी करता है कि क्या यही वाहिद तरीका था इस काम को अंजाम देने का, या मैं इसको नेक्स्ट टाइम इससे बेटर कर सकता, और थोड़ा फ्यूचर प्लान्स के ऊपर फोकस करता है, डेवलपमेंटल प्लान्स पे फोकस करता है, जो एक्चुअली हमारे जो रोज की टाइम की चक्की है उसमें हम इस तरह पिसे हैं कि हमारे पास वक्त नहीं मिलता प्रोडक्टिव चीजों को सोचने का, इतना मसरूफ हमने अपने आप को अनफॉर्चुनेटली कर लिया है। सभी का यही हाल है कि प्रोडक्टिव चीजें सोचने का वक्त और मोहलत कम मिलती, तो मैंने और इम्प्रूवमेंट है उसके अंदर मददगार इस तरह की ब्रेक्स भी हो सकती है, यानी ब्रेक हो तो क्वालिटी हो, और वो तब मुमकिन होता है कि जब आपने डेलीगेशन ऑफ पावर का तस्वुर सीख लिया है और हौसले के साथ डेलीगेट करते हैं आगे। तो नाज़रीन मोहतरम, ये कुछ गुजारिशात थी, हमने कुरान मजीद, अहादीस मुबारका, अकवाल सूफिया और कुछ मॉडर्न टूल टेक्निक्स और टिप्स की रोशनी में टाइम मैनेजमेंट को डिस्कस किया। मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे हम इन बातों से फ़ायदा ले सकेंगे
और जो बातें हमने की हैं, अल्लाह पाक मुझे भी और आप सबको इसमें से बेहतर इस्तेफादा करने की और इन बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हमारे हाल पर अपना फजल करम फरमाए और हमें अपने वक्त की कीमत को समझने और पहचानने की तौफीक अता फरमाए, और हमें भी उन अजीम हस्तियों की बिलखसूस जैसे हजूर शेखुल इस्लाम ने अपनी ज़िंदगी में वक्त को खूबसूरत अंदाज में मैनेज फरमाया, उनके उसवा के सामने रखते हुए उनके नक्श कदम पर चलकर अपने भी वक्त से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की अल्लाह पाक हमें तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम वमा अलैना इल्लल बलाग।